بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس لِيُذِيقَهُمْ بَعْدَ الَّذِي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا عظمت أمتي الدنيا نزعت منها هيبة الإسلام وإذا تركت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر حرمت بركة الوحي وإذا تصابت أمتي سقطت من عين الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد و بارک وسلم. میرے محترم دوستو اور بزرگو اور بھائیو، یہ پوری کائنات اللہ کی ہے، اس میں جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے، اس کی مرضی کے بغیر ایک پتہ بھی یہاں شاخ سے ٹوٹ کے زمین پہ نہیں گرتا. جیسے گھر کا بڑا ہی سارے گھر کو کنٹرول کرتا ہے، گھر کا بڑا ہی سارے گھر کو سنبھالتا ہے، اس کی نگہبانی کرتا ہے. اگر گھر میں کوئی تعمیر کا کام ہوگا تو وہ بھی اسی کی مرضی سے ہوگا، اس کے کہنے سے ہوگا. اور اگر کوئی تخریبی کام ہوگا، کسی دیوار کو گرانا ہے، باتھ روم کی جگہ کچھ اور بنانا ہے، کچن کی جگہ پہ باتھ روم بنانا ہے، باتھ روم کو توڑ کر وہاں کچن بنانا ہے، تخریب کا کام کرنا ہے، تو وہ بھی اس گھر والے کی مرضی سے ہوتا ہے. تعمیر بھی اس کی مرضی سے ہوتی ہے، تخریب بھی اس کی مرضی سے ہوتی ہے. اور کسی گھر والے کو اس کے گھر پہ اتنا کنٹرول نہیں ہے جتنا اللہ کو ساری کائنات پر کنٹرول ہے. اس لیے کہ جب ایک گھر والا، گھر کا بڑا دفتر چلا جاتا ہے، دکان پہ چلا جاتا ہے، اس کو پتہ نہیں ہوتا میری بیوی کیا کر رہی ہے، میرے بچے کیا کر رہے ہیں. کوئی کیمرے تو لگے ہوتے نہیں کہ خاوند دفتر میں بیٹھ کے دیکھ رہا ہو کہ بیوی کیا کر رہی ہے اور بچے کیا کر رہے ہیں، بچے اسکول میں پڑھ رہے ہیں یا گراؤنڈ میں کھیل رہے ہیں. ایسا تو کوئی سسٹم ہی نہیں آیا ابھی تک. لیکن اللہ وہ ذات ہے، کھرب ہا کھرب اس کی مخلوق ہے، کھرب ہا کھرب اس کی مخلوق ہے، اتنی مخلوق ہے، اور وہ تنے تنہا اکیلا ہے. اور اس کی مخلوق ہے وہ بھی ساری گراؤنڈ میں نہیں بیٹھی ہوئی، آسمان تلے بے چھت کے نہیں بیٹھی ہوئی، کوئی اندھیروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی اجالے میں بیٹھے ہوئے ہیں. اب اس وقت یہاں رات آئی ہوئی ہے، ساؤتھ افریقہ میں اس وقت دن چل رہا ہے، بالکل دن دہاڑا ہو رہا ہے اور یہاں پہ رات آئی ہوئی ہے. اور وہاں گرمی ہو رہی ہے، یہاں سردی ہو رہی ہے. اور اللہ وہ ذات ہے کہ کھرب ہا کھرب مخلوق کے باوجود اس کی کون سی مخلوق کہاں بیٹھی ہوئی ہے، کیا کر رہی ہے، کون کہاں ہے اور کون کیا کر رہا ہے، کون کیا کر بھی رہا ہے، کہہ بھی رہا ہے، سوچ بھی رہا ہے، اللہ اس سے بھی واقف ہے. کتنا کنٹرول ہے اس کو اپنی مخلوق پر، کتنا کنٹرول ہے اس کو اپنی دنیا پر.
हमारे नबी के पास एक औरत आई, हज़रत खौला बिनते सालबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उनके खाविंद ने गुस्से में आके एक जुमला कह दिया। जुमला ऐसा है कि इस्लाम से पहले तो उसको तलाक ही तस्वुर किया जाता था, लेकिन इस्लाम के बाद इसकी कोई वजाहत नहीं हुई कि अगर ये जुमला कहा जाए तो क्या होगा। और वो जुमला है, अंत अलैया कदहर उम्मी, तू मेरे लिए ऐसे है जैसे मेरी माँ की पीठ। माँ की पीठ तो औलाद के लिए मुकद्दस होती है, तो तू मेरे लिए ऐसे है जैसे मेरी माँ की पीठ। तो ये जुमला इस्लाम से पहले तलाक तस्वुर किया जाता था। अब हज़रत खौला बिनते सालबा उधेड़ उम्र हो गई थी, बहुत सारे बच्चे थे, उबादा इबन सामित सावी से उन्होंने गुस्से में आके ये जुमला कह दिया। अब ये बेचारी परेशान कि क्या हुआ, अगर तलाक पड़ गई तो मेरी तो ज़िंदगी बर्बाद हो गई। चूँकि अरब के यहाँ बेवा से शादी करना ये ऐब नहीं था, ये हमारे यहाँ ऐब बन गया है बेवा से शादी करना। हालांकि बेवा से शादी करना बहुत बड़े अजर की बात है। अगर किसी औरत को तलाक हो जाए, किसी औरत का खाविंद मर जाए, तो कभी भी उससे निकाह को आर नहीं समझना चाहिए। आर समझने वाला फिस्क व फजूर का मुर्तकिब हो जाएगा, आर समझने वाला अल्लाह की नाफरमानी का मुर्तकिब हो जाएगा, आर समझने वाला नबी की सुन्नत को हकीर जानने वाला शुमार हो जाएगा। हमारे नबी ने जो निकाह किए अक्सर बेवाओं से किए, मुतल्लकाओं से किए। इसलिए मुतल्लका से निकाह करना, बेवा से निकाह करना हमारे इलाकों से ख़त्म ही हो गया। हमारे एक बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे, हज़रत मौलाना मोहम्मद कासिम साहब नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह, हम उनके शागिर्द हैं, एक दो तीन वास्तों से वो हमारे उस्ताद हैं। मेरे उस्ताद के एक उस्ताद थे, उनके एक उस्ताद थे, उनके ये उस्ताद थे। हमारे उस्ताद हुए हज़रत अकदस मौलाना जमशेद अली साहब, उनके उस्ताद हुए शेखुल इस्लाम मौलाना सैयद हुसैन अहमद मदनी साहब, उनके उस्ताद हुए शेखुल हिंद और शेखुल आलम हज़रत मौलाना महमूद हसन साहब, उनके उस्ताद हुए मौलाना मोहम्मद कासिम साहब। ऐसे आलिम थे कुछ न पूछो। तो इनके ज़माने में हिंदुस्तान में अगर कोई बेवा हो गई तो बस अब इससे कोई निकाह नहीं करेगा, किसी को तलाक हो गई अब इससे कोई निकाह नहीं करेगा, हमेशा हमेशा के लिए अब वो बगैर खाविंद के रहेगी। ये वहाँ का मामूल था। हज़रत मौलाना कासिम साहब के दिल में अल्लाह ने ये बात डाली कि इस बिदअत को, इस गंदी रस्म को ख़त्म करना चाहिए। चुनाचे उन्होंने इसकी कोशिश की, लोगों के पास जाते थे, नौजवानों के पास जाते, बड़ों के पास जाते, उनकी मिन्नत कर दे, देखो भाई आपने शादी नहीं की ना, मुझे मालूम है एक जगह एक औरत है मुतल्लका, एक जगह एक औरत है बेवा, आप उससे शादी कर लेना, मैं आपके लिए दुआएं करता हूँ। फिर उसको फजाइल सुनाते, यहाँ तक कि उसको तैयार कर लेते। अल्लाह की शान, मौलाना कासिम साहब के वालिद साहब का इंतकाल हो गया। मौलाना कासिम साहब के वालिद साहब का इंतकाल हुआ, जिस उम्र में इंतकाल हुआ उस उम्र में इनकी वालिदा मुहतरमा की उम्र थी 90 साल। कितने साल? 90 साल। तो मौलाना कासिम साहब 90 साल अपनी वालिदा मुहतरमा की खिदमत में हाजिर हुए और कहा, अम्मी मैं जानता हूँ आपकी उम्र 90 बरस है, अब आपको शादी की हाजत नहीं है, लेकिन अगर आप अपने बेटे के लिए ये कुर्बानी कर लें कि मैं आपका किसी से निकाह कर देता हूँ, आप उससे निकाह कर लें, आपका बेटा अपने नबी की सुन्नत को जिंदा करने वाला बन जाएगा, 100 शहीदों का सवाब पाने वाला बन जाएगा। आप नहीं चाहती अल्लाह आपके बेटे को 100 शहीदों का अजर अता फरमाए, इसलिए कि मिटी हुई सुन्नत को जिंदा करना ये 100 शहीदों का अजर है। अम्मी आप मेहरबानी करें, आपके बेटे को 100 शहीदों का अजर मिलेगा, आप तैयार हो जाएं। तो वालदा रोने लग गई कि बेटा ये मेरी उम्र शादी की नहीं है, लेकिन तेरा इसरार है, अगर तुझे बहुत ही ज़्यादा इसका जुनून है कि तू हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सुन्नत को ज़िंदा करे, तो फिर जो चाहे करम, मैं तुझे क्या कह सकती। बेवाओं से निकाह करना, मुतल्लकाओं से निकाह करना, ये हमारे नबी की सुन्नत है, इसको हमें
बहुत आम करना चाहिए, बहुत आम करना चाहिए। बहुत से नौजवान आम में बैठे हुए हैं जिनकी शादियां नहीं हुई। आप अपने घर में कहेंगे ना, कहेंगे तेरा दिमाग तो ही खराब हो गया। बाप से कहेंगे, वो कहेगा तू लोगों को हंसाएगा, तू हमारा मजाक उड़वाएगा, तू हमें बदनाम करेगा, तू हमारी नाक कटवाएगा। माँ से कहेंगे तो माँ तो सुनने को भी तैयार न होगी। लेकिन अगर आप अल्लाह से रो रो के मांगें, ए अल्लाह मैं अपने नबी की सुन्नत को जिंदा करना चाहता हूँ, और आप इस पर डटे रहेंगे तो अल्लाह आपको भी जरिया बना देगा। तो मैं आप सारे नौजवानों से दरख्वास्त करता हूँ, बेवाएँ ढूंढो, मुतल्लकाएँ ढूंढो और उनसे शादी करो। इसको आर न समझो, ये हमारे आका की सुन्नत है। हम लोगों ने अपने नबी की उन उन सुन्नतों को छांट छांट के लिया हुआ है जिनमें नामो नमूद भी है। निकाह करने को सुन्नत समझते हैं, निकाह करने को सुन्नत समझते हैं, बेवा से निकाह करने को सुन्नत नहीं समझते। बहुत से लोगों को दूसरी शादी का बड़ा शौक होता है, तीसरी शादी का बड़ा शौक होता है, चौथी शादी का बड़ा शौक होता है। हमारे हजरत से किसी ने कहा कि हजरत दूसरी शादी करना सुन्नत है ना। इन दो दो चार आदमी आपस में बैठे हुए थे, बहस मुबासा चल रहा था। एक ने कहा ओ भाई एक पे गुजारा करो, दूसरे ने कहा नहीं दूसरी भी करना सुन्नत है, तीसरी भी करना सुन्नत है, चौथी भी करना सुन्नत है। ये फैसला लेकर गए हमारे हजरत के पास। हमारे हजरत ने फरमाया भाई दूसरी शादी अगर करनी है ना, अगर दूसरी शादी करनी है तो ऐसी ढूंढना जो तुमसे 15 साल बड़ी हो और दो खाविंदों के पास रह भी चुकी हो। अगर ये नहीं करते तो सुन्नत नहीं है, ये नफ्स की ख्वाहिश है, ये नफ्स की चाहत है, ये नफ्स की तलब है। और नफ्स कम बख्त अल्लाह ने ऐसा बनाया है कि उसकी ख्वाहिश आप पूरी करते चले जाएंगे, उसकी ख्वाहिशात बढ़ती चली जाएंगी, पूरी करते चले जाएंगे बढ़ती चली जाएंगी, पूरी करते चले जाएंगे बढ़ती चली जाएगी। हमारे नबी का इरशाद है, लो अन्न लिबन आदम वादियम मिन ज़हबिन ला अहब्बा अन यकून लहू वादियान। अगर किसी इंसान को सोने की पूरी वादी दे दी जाए, वादी दो पहाड़ों के दरमियान का जो स्पेस होता है, जो फासला होता है, जो बहुत बड़ा होता है, आप फरमाते हैं अगर ये पूरा स्पेस, पूरा फासला दो पहाड़ों का दरमियानी, जहां से ट्रक भी गुजर जाएं, गाड़ियां भी गुजर जाएं, ट्रॉलियां भी गुजर जाएं, इतना बड़ा वो फासला होता है, आप फरमाते हैं अगर वो सारे का सारा किसी इंसान को सोने का भर के दे दिया जाए तो इंसान ऐसा हरीस है कि कहेगा ला अहब्बा इन यकून लहू वादियान, अल्लाह एक और दे दे। फिर आपने फरमाया वलन यमला अफाह इल्लत तुराब, वलन यमला अफाह इल्लत तुराब, इसका पेट भरेगा ही नहीं जब तक ये कब्र में न जाए। इसलिए शादी एक ही ठीक है। हाँ किसी को कोई दीनी मजबूरी है, किसी को दीनी मजबूरी है तो उसके लिए दूसरी भी जायज़ है, तीसरी भी जायज़ है, चौथी भी जायज़ है। लेकिन चूंकि अखलाक नहीं है, तरबियत नहीं है, इंसाफ का मिजाज नहीं है, अदल का मिजाज नहीं है, इसलिए एक ही को कोई संभाल ले, उसके हुकूक को अदा कर दे तो यही काफ़ी है। हमारे एक बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे, हज़रत अक़दस हकीमुल उम्मत मुजद्दिदुल मिल्ला हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने दो शादियां की, दो शादियां की। हमारे बहुत से बुजुर्गों ने की, मैं इनका वाक़या सुनाता हूँ। उनकी खानका थी, खानका थी, उसमें लोग आते थे, उनसे बैत होते थे, जिक्र करते थे, अल्लाह वाले बनते थे, ये उनका एक निज़ाम था। मदरसा नहीं था, सिर्फ खानका थी, उसमें लोग आते थे। अच्छा इन्होंने ना अपनी खानका में एक तराजू रखा हुआ था, तराजू रखा हुआ था। अब मुरीद आया, हजरत ये खरबूजा आपके लिए हदीये में लाया हूँ। हजरत कहते भाई इसको काटो, दोनों पलड़ों में रखो, दोनों पलड़े बराबर हो जाएं, एक एक बीवी को दे आओ, दूसरा दूसरी बीवी को दे आओ। एक शख्स आया दो खरबूजे, दो तरबूज लेकर। आपने फरमाया भाई इनको काटो बराबर करो। कहा जी काटे नहीं, एक एक को भेज दें, दूसरा दूसरे को भेज दें। फरमाया वजन का कैसे पता चलेगा? का वजन में करवा के लाया हूं, बिल्कुल बराबर है। फरमाया जायके का पता कैसे चलेगा? हो सकता है एक ज्यादा मीठा हो, दूसरा कम मीठा हो, इसलिए इनको काट के बराबर आधा इसमें से, आधा इसमें से एक को दो, आधा इसमें से, आधा इसमें से दूसरे को दो। इंतकाल से पहले उन्होंने फरमाया भाई मैंने तजर्बा कर लिया है, दो बीवियां रखना बड़ा मुश्किल है।
इसलिए कि मर्द को अल्लाह ने चार औरतों के साथ रहने की ताकत तो दी है, लेकिन चारों के हुकूक अदा करना और चारों के साथ इंसाफ करना, चारों को बराबर सराबर रखना, यह मुश्किल काम है, यह हर एक के बस का नहीं है। इसके लिए पहाड़ों जैसा ईमान चाहिए। अभी तो नमाज के लाले पड़ रहे हैं, अल्लाह के हुकूक के लाले पड़ रहे हैं, जकात के लाले पड़ रहे हैं, निगाहें नहीं झुक पा रही, तो इंसाफ कहां से होगा, अदल कहां से होगा। हमारे नबी ने अपनी बीवियों में इंसाफ की वो मिसाल कायम की जो कोई भी नहीं कर सकता। उसके बावजूद भी आप फरमाते थे, अल्लाहुम्मा हाज़ा क़स्मी फ़ीमा अम्लिकु वला तुआख़िदनी फ़ीमा ला अम्लिकु, ए अल्लाह जितना हो सका है कर लिया है, जो रह गया है उसे माफ कर दे। इसी अर्ज़ कर रहा हूं, बेवाओं के निकाह को आम करें, मुतल्लकाओं के निकाह को आम करें। जो बेचारी तलाक हो जाए, बस कुछ ना पूछें उसके माँ बाप के दिल पे क्या गुजरती है। वो समझते हैं कि जब तक हम जिंदा हैं तब तक तो चलो इसका रोटी पानी चलता रहेगा, जब ये हम मर जाएंगे इसका क्या बनेगा। कौन भाई संभालता है अपनी बहन को, कौन सी भाभी इस बात को बर्दाश्त करती है कि उसका उसका खाविन अपनी बहन की भी खिदमत करे, कोई भी नहीं बर्दाश्त करती इसको। इसलिए सबसे महफूज रास्ता, मामून रास्ता, खूबसूरत रास्ता यह है, तलाक हो जाए, इद्दत खत्म, फौरन निकाह। लेकिन यह तो लड़के वालों को हिम्मत करनी पड़ेगी, लड़की वाले बेचारे अपनी बेवा लड़की को लिए लिए थोड़ी फिरेंगे, तो लड़के वालों को हिम्मत करनी पड़ेगी। ज़मीनन ये बात आ गई है तो क्या ख्याल है अपने इलाकों में बेवाओं से, मुतल्लकाओं से निकाह करने और निकाह करवाने की मेहनत और कोशिश करेंगे इंशाल्लाह? कौन कौन करेंगे? हाँ, कोई मुतल्लका बैठी न रहे, कोई बेवा बैठी न रहे। अरब के यहां आम था, इधर तलाक हुई उधर इद्दत के बाद शादी, इधर बेवा हुई उधर इद्दत के बाद शादी हो जाती थी। हज़रत अस्मा बिनते उमैस रज़ी अल्लाह अन्हा, ये हज़रत जाफर की बीवी हैं, वो शहीद हो गए, हज़रत अबू बकर ने शादी कर ली। हज़रत अबू बकर का इंतकाल हुआ, एक और साहबी ने शादी कर ली, खौला बिनते सालबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को खाविंद ने कह दिया, अंत अलैया कज़हर उम्मी, तू मेरे लिए ऐसे है जैसे मेरी मां की कमर। वो परेशान हो गई, अगर तलाक पड़ गई तो मैं तो दूसरे खाविन के पास चली जाऊंगी, तो बच्चों का क्या होगा, बच्चे तो रुल जाएंगे। अगर बाप के हवाले करूं तो इनकी तरबियत कौन करेगा, तरबियत मां ने करनी होती है। अगर अपने पास रखूं तो इनका खर्चा कहां से लाऊं, ये टेंशन उन पर ऐसी सवार हो गई, ऐसी वो परेशान हुई कि वो हमारे नबी के पास आ गई और आके आपने सलाम से कहा, ज़ाहरनी ज़ौजी या रसूल अल्लाह, मेरे खाविंद ने मुझसे ज़िहार कर लिया है, यानी मुझे ये जुमला उन्होंने कह दिया है, आप इसका कोई हल निकालें। आपने सलाम खामोश और आप फरमा रहे, बीबी मेरे पास तो कोई हुक्म नहीं आया इस बारे में, मेरे पास तो इस बारे में कोई हुक्म नहीं आया। वो कहने लगी, आप नबी हैं, आप कुछ तो करें, अल्लाह से दुआई कर लें, कुछ तो करें। आप खामोश, आप कुछ बोल ही नहीं रहे, आप कोई फतवा नहीं दे रहे। जब उन्होंने देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ कर नहीं पा रहे और मेरे लिए कोई फैसला नहीं कर रहे और मुझे इस मसले से निकाल नहीं पा रहे, तो वो कहने लगी, या रसूलल्लाह आप नहीं सुनते ना, बस मैं अल्लाह को सुनाती हूँ, आप नहीं सुन रहे ना, अल्लाह को सुनाती हूँ। और अल्लाह से कहा, ए अल्लाह जो कुछ तेरे नबी से कहा अब मैं वो तुझे कहती हूँ, मेरे खाविंद ने मुझसे ज़िहार कर लिया है, इस मसले का कोई हल अता फरमा। अभी वो कह रही थी कि जिब्रील अलैहिस्सलाम आसमान से हुजूर पे आ गए और आके 28वें पारे का पहला 28वें पारे की इब्तदाई आयतें हमारे नबी को सुनाई, قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله
वल्लाहु यस्मउ तहावुरकुमा वल्लाहु समीउन अलीम। ए मेरे नबी, ये जो तेरे पास एक बीबी बैठ के अपना रोना रो रही थी ना, अल्लाह कह रहे हैं ये रोना मैंने अर्श पे सुन लिया है। अल्लाह अकबर। अल्लाह ऐसा सुनने वाला, ऐसा जानने वाला, ऐसा देखने वाला कि जमीन आसमान की कोई चीज उससे पोशीदा नहीं है। अब आप मुझे देख रहे हैं ना, आपको पता है पीछे क्या हो रहा है? वजू खाने पे कौन बैठा हुआ है आपको नहीं पता चल रहा, और मैं यहां बैठा हुआ हूं ना, मुझे नहीं पता कौन सा कीड़ा घूम रहा है, कौन सी छपकली दीवार पे फिर रही है, मुझे नहीं पता चल रहा। हम आगे देखें तो पीछे से गाफिल हो जाते हैं, पीछे देखें तो आगे से गाफिल हो जाते हैं, आगे देखें तो दाएं बाएं का भी पता नहीं चलता। अल्लाह वो जात है, यअलमु मा बैन अयदीहिम वमा खल्फहुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा। अल्लाह वो जात है जो आगे भी देखता है, पीछे भी देखता है, ऊपर भी देखता है, नीचे भी देखता है, दाएं भी देखता है, बाएं भी देखता है, उजाले में भी देखता है, अंधेरे में भी देखता है, गारों में भी देखता है, समंदर की तहों में भी देखता है, जंगलों में भी देखता है, घरों में भी देखता है, शहरों में भी देखता है, देहातों में भी देखता है, हर जगह उसकी नजर है, कोई चीज उससे पोशीदा नहीं है। बताइए कितना कंट्रोल है उसको अपने मुल्क पे। दिल के भेदों को जानता है, दिल की धड़कनों से वाकिफ है, दिल में कौन सा ख्याल आ रहा है अल्लाह को पता है। तो ये सारी कायनात अल्लाह की है, इस पर कंट्रोल भी अल्लाह का है। यहां वो होता है जो अल्लाह चाहता है, यहां परेशानियां भी उसके इरादे से आती हैं, यहां अच्छे हालात और खुशहालियां भी उसके इरादे से आती हैं। बाज़ दफा गर्मियों में सर्दी हो जाती है, सर्दियों में गर्मी हो जाती है, दिन दिहाड़े अंधेरा आ जाता है, और ठिठरती सर्दियों में बर्फबारी शुरू हो जाती है। अभी बर्फबारी हुई थी ना, इतनी शदीद सर्दी पड़ रही है और बर्फबारी शुरू हो गई, उसी के अमर से हो रहा है। आंधियां आती हैं उसके अमर से आती हैं, जलजले आते हैं उसके अमर से आते हैं, और रेट बढ़ जाते हैं उसके अमर से बढ़ते हैं, रेट घट जाते हैं उसके अमर से घटते हैं, और मौत के मुंह में गए हुए बाहर वापस आ जाते हैं, उनकी जान बच जाती है और ठीक ठाक लोग खड़े खड़े मर जाते हैं, उसके अमर से होता है। कितने लोग हैं जो बरसा बरस से हॉस्पिटल में पड़े हुए हैं, न वो खा सकते हैं, न वो पी सकते हैं, न वो चल सकते हैं, न वो फिर सकते हैं, रिश्तेदार भी बुजुर्गों के पास झोलियां लेकर फिर रहे हैं। अजी दुआ करो अल्लाह हमारे बाबा से के साथ आसानियां करे। क्या मतलब? अल्लाह भी इसको वापस बुला ले, बहुत परेशानी है उसको भी और हमें भी। भाई हमारी बीवी के लिए दुआ करें, अल्लाह उसके साथ आसानियां करे। अब हमारे वालिद साहब के लिए दुआ करें, अल्लाह उसके साथ आसानियां करे। यानी पाखाना भी चारपाई पे, पेशाब भी चारपाई पे, कोई किसी की कितनी खिदमत करेगा लेकिन नहीं मर रहे, और ये खड़े खड़े अचानक मर जाते हैं। अभी हमारा एक अजीज नौजवान लड़का, मुझसे कई साल छोटा, चिंची चलाता था, यहां पर चिंची चलाता था, और रात को अचानक बाएं बाजू में दर्द हुआ, 3 बजे हार्ट अटैक हुआ, 15 मिनट में दुनिया से चला गया। लकुम मी आद यौम, तुम्हारे मरने का दिन मुकर्रर है, मौत अचानक नहीं आती, तुम्हारे मरने का दिन मुकर्रर है, अपने वक्त पे आती है। जिंदगी उसके अमर से आती है, मौत उसके अमर से आती है, और सेहत उसके अमर से है, और बीमारियां उसके अमर से आती हैं। कितने लोग हैं इतना मीठा खाते हैं शुगर नहीं हो रही उनको, इतना मीठा खाते हैं कि देख के हैरत होती है कि चीनी भी खा रहे हैं, शरबत भी पी रहे हैं, स्वीट्स भी खा रहे हैं, बेकरी की चीजें भी खा रहे हैं, और पता नहीं क्या से क्या खा रहे हैं, लेकिन शुगर फिर भी उनकी लो रहती है। और कितने ऐसे हैं सारी जिंदगी उन बेचारों की परहेज में ही गुजर गई लेकिन फिर भी उनकी शुगर हाई रहती है। अल्लाह का अमर है, अल्लाह का एक निजाम है, यहां पूरी कायनात में किसी की मर्जी नहीं चलती, किसी का इख्तियार नहीं चलता, किसी का इरादा नहीं चलता, किसी की कुव्वत नहीं चलती। इस पूरी कायनात में, इस पूरे निजाम में बताओ किसकी चलती है? सब बताओ किसकी चलती है? अल्लाह का नाम जरा मोहब्बत से लेना,
किसकी चलती है? अल्लाह, अल्लाह की चलती है। अल्लाह ताला फरमाते हैं وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ। ए दुनिया भर के इंसानों, जो तुम चाहोगे वो थोड़ा ही होगा, जो रब्बुल आलमीन चाहेगा वो होगा। हम लोग, कोई हमसे अच्छा काम हो जाए ना, हम कहते हैं अजी अफसल में महारत चाहिए ना, आखिर आखिर हमारा भी तो जिंदगी भर का तजर्बा है, अगर हमने भी तो खाक छानी है, अगर हमने भी तो बरसा बरस मेहनत की है, अच्छा काम हो जाए तो यूं कहेंगे, और अगर गलत हो जाए ना कहते हैं अल्लाह की मर्जी। नहीं, वो भी अल्लाह की मर्जी, ये भी अल्लाह की मर्जी। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मैदान जिहाद में जाते थे ना कुफार से लड़ने के लिए, तो अल्लाह का एक निज़ाम है कि नबी के होते हुए भी मुसलमानों को शिकस्त हो जाती है। अबू सुफियान जब हमारे नबी और हमारे नबी की के सहाबा की शिकायत लेकर हबशा के बादशाह के पास गया ना, रूम के बादशाह हेरकल के पास गया, तो उसने कहा, नहीं हबशा के पास, नजाशी के पास गया, उसने कहा तुम्हारा जो नबी है उसका क्या हाल है, यानी जिस, यानी तुम तो उसको झुठलाते हो, उसका कुछ हाल बताओ मुझे, वो जब तुमसे उसकी जंग होती है तो वो जीतता है या तुम जीतते हो? तो वो कहने लगे अल हर्ब बई अल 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 अर हर अल हर्ब बैनना सिजालन, कभी वो जीत जाते हैं कभी हम जीत जाते हैं। का यही नबी की निशानी होती है, हमेशा नबी जीतता नहीं है, नबी की जमात जीतती भी है और नबी की जमात हारती भी है। तो मुनाफिकीन जब फतह होती थी ना, फतह होती थी तो कहते थे अल्लाह ने करवाई, अल्लाह ने करवाई, जब शिकस्त होती ना तो हुजूर से कहते तूने कराई है, हुजूर से कहते थे कि सारी हम कहते नहीं थे तुझे नहीं निकलना चाहिए, फिर भी तू अड़ा हुआ था कि नहीं नहीं निकलो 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 निकलो, देखो शिकस्त हो गई ना। तो अल्लाह ताला ने जब उन्होंने हमारे नबी के बारे में यूं कहा फतह होती है तो अल्लाह देता है, शिकस्त होती है तो तूने कराई, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कुल कुल मिन इंदिल्लाहि फमा लहाउलाइल कौम ला यकादून यफ़हून हदीसा, मेरे नबी इनसे कहो सब अल्लाह की तरफ से, फमा लहाउलाइल कौम ला यकादून यफ़हून हदीसा, इन पागलों को क्या हो गया है कि इतनी सी भी बात इनको समझ नहीं आ रही। मेरे दोस्तों, इस कायनात में वो होता है जो अल्लाह चाहता है, अल्लाह पाक की मर्जी के बगैर एक पत्ता भी टूट के नहीं गिर सकता। अब अल्लाह पाक इस दुनिया में खुशियां भी भेजता है, परेशानियां भी भेजता है, हालात भी भेजता है, महंगाई भी भेजता है, सस्ताई भी भेजता है, सेहत और बीमारियां भी भेजता है, इसमें कोई कानून है या ऐसी अंधाधुंध सारा निजाम चल रहा है? जब जी में आया बीमार कर दिया, जब जी में आया ठीक कर दिया, जब जी में आया मकरूज कर दिया, जब जी में आया करोड़पति कर दिया, जब जी में आया तख्त पे बिठा दिया, जब जी में आया कान से पकड़ के जिल्लत की पसियों में गिरा दिया, क्या उसका कोई कानून है या उसके जी में जैसे आए वैसे कर लेता है? ये एक सवाल है, ये एक सवाल है। क्या ये सब कुछ उसके मूड की वजह से होता है? अच्छा मूड है तो अच्छे हालात भेज देता है, मूड ठीक नहीं है तो बुरे हालात भेज देता है, क्या ऐसे होता है? ऐसे नहीं है, ऐसे नहीं है, ऐसे नहीं है। अल्लाह कहते हैं, अल्लाह कहते हैं ज़हर अल फसाद फिल बर्री वल बहरी बिमा कसबत अईदिन नास, सारी कायनात में जहां कहीं कोई परेशानी आती है तो समझ जाओ तुमसे कोई गड़बड़ हुई है, समझ जाओ तुमसे कोई गड़बड़ हुई है, समझ जाओ तुमसे कोई चूक हुई है, समझ जाओ तुमने कुछ गलत किया है। गलत किए बगैर अल्लाह परेशानियां नहीं भेजता। अंबिया का निजाम अलग है, मेरे आप जैसों का निजाम अलग है, अंबिया का निजाम और वो जो अंबिया जैसे औलिया हैं उनका निजाम अलग है, हमारे नबी का निजाम, सारे नबियों का निजाम, बड़े बड़े वलियों का निजाम, उनका निजाम अलग है। उनका निजाम क्या है? अल्लाह ताला ने उनके लिए जन्नत में बड़े ऊंचे ऊंचे दर्जात रखे हुए हैं, लिहाजा अल्लाह ताला उन पे परेशानियां भेजता है ताकि वो बर्दाश्त करें, बर्दाश्त करें, बर्दाश्त करें, करते करते उनके दर्जात को बुलंद करते करते अल्लाह ताला उनको दर्जात पे पहुंचा देता है। ये तो अल्लाह का निज़ाम नबियों के साथ है और बड़े बड़े वलियों के साथ है, लेकिन मेरे आप जैसे गुनाहगारों का निज़ाम ये है, फरमा बरदार बनेंगे
जिंदगी में सुकून आएगा। नाफरमान बनेंगे, जिंदगी में बेसुकूनी परेशानी, आए दिन कोई नई टेंशन खड़ी होगी। ये अल्लाह का निज़ाम है, ये अल्लाह पाक का निज़ाम है। अब हमारे पास क्या है, हमारे पास क्या है, हम पे जब कभी पे एक एक जहन बन गया है, एक सोच बन, एक माइंड बन गया है कि कोई परेशानी आ जाए ना, कोई परेशानी आ जाए तो हम कभी किसी पे थोपते हैं, कभी किसी पे थोपते हैं, कभी किसी को जिम्मेदार ठहराते हैं, कभी किसी को जिम्मेदार ठहराते हैं, कभी किसी को कसूरवार बना देते हैं, कभी किसी को कसूरवार बना देते हैं। ये आम तौर से एक सोच बन गई है, ये बेदीनी है, ये वो सोच नहीं है जो अल्लाह ने हमें दी है, जो अल्लाह के नबी ने हमें दी है। अल्लाह और उसके नबी ने हमें ये सोच दी है, परेशानी आए तो फौरन अपने आप को चेक करो कहां फॉल्ट है, कहां कोताही है। एक आदमी है, उसके घर की दीवार कहीं से फट रही है, घर की दीवार कहीं से फट रही है। अब अगर होगा कोई बेवकूफ सा तो वो थोड़ा सा सीमेंट ले लेगा, पानी डाल देगा और उसको पुर कर देगा, उस फटन को भर देगा। ये तो होगा कोई बिल्कुल बेवकूफ सा, ना समझ और नादान सा। फिर दो महीने के बाद फिर दीवार फट जाएगी, जाहरी बात है फट जाएगी। लेकिन अगर कोई समझदार होगा तो वो मिस्त्री को लाएगा। ये दीवार बने हुए तो दो साल भी नहीं हुए, डेढ़ साल मुश्किल से हुआ है, फट क्यों रही है? उसने कहा आसपास कोई बाथरूम तो नहीं है? कहा है। कहा बस उसी का पानी इसकी जड़ में जा रहा है और वो नीचे से इसको खोखला कर रहा है, दीवार नीचे जा रही है इसलिए फट रही है। लिहाजा अगर आपको ये दीवार की फटन खत्म करनी है तो आप इसकी बुनियादें खुदवा के उसको मजबूत करें तो ये दीवार ठीक हो जाएगी, फिर नहीं फटेगी। हमारी मिसाल उसी की सी है जो पलस्तरी करता रहता है, दीवार पे पलस्तरी करता रहता है, दीवार फटती रहती है वो पलस्तर करता रहता है, दीवार फटती रहती है वो पलस्तर करता रहता है, और ये पलस्तर करते करते किसी दिन धड़ाम से वो दीवार भी गिरेगी और छत भी गिरेगी। फिर सोचेगा कि हाय ये क्या हो गया। मेरे भाइयों, छोटी परेशानी बड़ी परेशानी जब भी आती है अल्लाह पाक के अमर से आती है, इस बात का हमें यकीन होना चाहिए। ये जहन बनाएं, अपना अपना भी, बीवी बच्चों का भी, बूढ़ों का भी, जवानों का भी, मर्दों का भी, औरतों का भी, कि जब कभी परेशानी आई अल्लाह की तरफ से आई। हमारे नबी से किसी ने पूछा मल ईमान या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह ईमान क्या है? आपने फरमाया अंतो में बिल्लाही व मलाइकत ही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर वल क़द्र खैरिही व शर्रिही मिन अल्लाह तआला वल बअथ बादल मौत। ईमान ये है कि तू अल्लाह को मान, अल्लाह को तस्लीम कर, मलाइका को तस्लीम कर, क़यामत के दिन को तस्लीम कर, और इस बात को तस्लीम कर कि हर अच्छा हाल भी अल्लाह की तरफ से आता है, हर बुरा हाल भी अल्लाह की तरफ से आता है। ये जहन बन जाए ना, ये जहन बन जाए, आप सुन रहे हैं समझ रहे हैं, ये जहन अगर बन जाए ना, सच पूछें मसाइल हल होते चले जाएं, ये गुत्थियां सुलझती चली जाएं, ये गिरहें खुलती चली जाएं, ये बंद दरवाजे खुलते चले जाएं, अगर ये छोटी सी बात समझ में आ जाए अल्लाह की तरफ से हो रहा है। देखें यहां डॉक्टर बैठे होंगे बहुत सारे, सबसे बुनियादी चीज किसी मरीज के इलाज के लिए वो उसकी तशखीस है, उसके मर्ज को डायग्नोज करना कि इसको मसला क्या है। बुखार हो गया है ना, क्यों बुखार हुआ है? कहीं इंफेक्शन हुआ है इसलिए बुखार हुआ है। सारे जिस्म पे फोड़े क्यों निकल रहे हैं, क्या मसला है? पेशाब रुक रुक के क्यों आ रहा है, कोई अंदर में मसला है? पखाने की जगह से खून क्यों आ रहा है, कोई अंदर मसला है? डायग्नोज करना, तशखीस करना, तशखीस हो जाए फिर इलाज मुश्किल नहीं होता। इसलिए पहले जमाने में ऐसे लोग होते थे
जो मरीज को देखकर पहचान जाते थे, मरीज की नब्ज पे हाथ रख के पहचान जाते थे। आजकल के बेचारे हमारे डॉक्टर जब जाएं तो कहते हैं ये भी कराओ, ये भी कराओ, ये भी कराओ, 50 टेस्ट करवाएंगे, उस बेचारे की सारी पूंजी तो टेस्टों में ही खत्म हो जाएगी, दवाई के लिए पैसे ही नहीं बचते, ऐसे अनाड़ी बैठे हुए। और ये अनाड़ी पता है क्यों बनते हैं, डॉक्टर अनाड़ी क्यों बनते हैं, अल्लाह इनकी समझ को क्यों सल्ब कर लेता है, अल्लाह इनको मौके की क्यों नहीं सुझाता, इसलिए कि लालची होते हैं। जो डॉक्टर आप छान के देख लें, जो डॉक्टर लालची नहीं होता, अल्लाह ताला उस पर खोल देता है इस मरीज को ये मर्ज है। सच्ची बात है। हमारे मौलाना तारिक अमीर साहब एक दफा बीमार हुए तो मैं एक डॉक्टर को उनके पास लेकर गया। डॉक्टर ने देखा और कहा हजरत आपकी कमर में जो मुहरे हैं ना, मुहरे, उसके 14वें मुहरे में ये मसला है, 14वें मुहरे में ये मसला है। मुझे साहब एकदम उठ के बैठ गए, कहने लगे आपको कैसे पता चला, कहा आपके साथ अंदर एक ये मसला भी है, एक जगह का बताया, यहां पे एक ये मसला भी है, तुम्हें किसने बताया, कहा बस पता चल गया। मुझे बताने लगे, मैं बैतुल्ला से चिमट के रोया, ए अल्लाह मैं पैसा नहीं चाहता, ए अल्लाह मैं माल नहीं चाहता, मैं तेरे बंदों की राहत का बायस बनना चाहता हूं, मैं तेरी मखलूक की दुआएं लेना चाहता हूं, ए अल्लाह मुझे ऐसी कोई हिस दे दे, ऐसी कोई हिस दे दे, जब मरीज मेरे पास आए मैं उसे देखूं तो तू मुझ पर खोल दिया करे कि इसको क्या मर्ज है। बैतुल्ला से चिमट के रोया हूं और अल्लाह से अहदो पैमान किया है, पैसा नहीं चाहिए, पैसा नहीं चाहिए, तेरे बंदों की दुआएं चाहिए। डायग्नोस करना, तशखीस करना कि मसला क्या है। हम सब परेशानी का क्यों शिकार हैं, सारी पब्लिक परेशानी का क्यों शिकार है, दुकानदार परेशानी का क्यों शिकार हैं, सारी दुनिया परेशानियों में क्यों मुबतला है, डायग्नोस नहीं कर रहे, तशखीस नहीं कर रहे, अंधा धुंध बस चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं, जैसे वो दीवार फट रही है, सीमेंट पे सीमेंट लगाया जा रहा है, सीमेंट पे सीमेंट लगाया जा रहा है, ये नहीं सोचता कि ये फट क्यों रही है। जब तक वो वजह दूर ना हो जिसकी वजह से दीवार फट रही है, दीवार फटना कैसे बंद होगी। एक मिसाल मैं पहले भी दे चुका हूं, दोबारा देता हूं। कुछ देहाती आए मुफ्ती साहब के पास, कहा मुफ्ती साहब का जी, कहा हमारे कुएं में ना कुत्ता गिर गया है, हमारे कुएं में कुत्ता गिर गया है, तो मुफ्ती साहब ये कुआं कैसे पाक होगा, हम तो पानी पीते भी वही हैं, कपड़े भी उसी से धोते हैं, बर्तन भी उसी से धोते हैं, तो कुआं कैसे पाक होगा। फरमाया भाई कुआं पाक हो जाएगा, आप 100 डोल निकाल लो, 100 बाल्टियां उसमें से पानी की निकाल लो, पाक हो जाएगा। माशाल्लाह देहाती लोग थे, मजबूत थे, मिलजुल के उन्होंने डोल निकालना, बाल्टियां निकालना शुरू की, तो थोड़ी देर में ही 100 बाल्टियां उन्होंने बाहर निकाल दी, लेकिन 100 बाल्टियों के बाद भी बदबू खत्म न हुई। महसूस हो रहा है कि ये पानी ठीक नहीं है। दोबारा मुफ्ती साहब के पास आए, मुफ्ती साहब आपने तो 100 कहा था, हमने तो 110 निकाल ली, अब क्या करें। मुफ्ती साहब ने फरमाया आपने कुत्ता निकाला था, का कुत्ता तो निकाला नहीं, कुत्ता तो निकाला ही नहीं। तो सारी दुनिया के लोग अल्लाह पाक की तरफ से आने वाली आफतों पे मरहम पट्टियां कर रहे हैं, ये नहीं सोच रहे कि ये मसला आ कहां से रहा है, आ क्यों रहा है। वाटर सप्लाई का एक पाइप लगा हुआ है, वाटर सप्लाई का एक पाइप लगा हुआ है, वो पानी घर में आ रहा है, लेकिन कई दिनों से पानी का जायका भी तब्दील हुआ हुआ है, पानी का रंग भी तब्दील हुआ हुआ है। अब क्या किया, क्या किया उनका भाई, फिल्टर लगा लो, फिल्टर लगा लो, फिल्टर लगा लो, पानी साफ हो जाएगा। फिल्टर लगवा लिया तो फिल्टर से पानी, भारी पानी हल्का तो हो जाएगा, बदबूदार पानी खुशबूदार तो नहीं होगा। हालांकि चाहिए यह था कि देखते कि कहीं पाइप फटकर उसमें नाली का पानी तो नहीं दाखिल हो रहा। अगर वो अपने पाइप को ढूंढते, उसको चेक करते, तो कहीं ना कहीं
उन्हें सुराख मिल जाता जहां से गंदा पानी अंदर जा रहा है और उनके पाक पानी को नापाक कर रहा है। आज सारी दुनिया के मुसलमान फिल्टर पे फिल्टर लगा रहे हैं, फिल्टर पे फिल्टर लगा रहे हैं, लेकिन ये नहीं देख रहे कि ये गंदा पानी आ कहां से रहा है और क्यों आ रहा है। हम लोग स्कूल में पढ़ते थे ना तो शरारती थे, तो उस्ताद हमारे ना मारते थे, डंडे के साथ मारते थे। सर्दियों में जाना होता था हमें देर से, होमवर्क भी पूरा नहीं करना होता था, डंडे रोज पड़ते थे। अब सर्दी के जमाने में डंडे का बहुत ज्यादा दर्द होता है, तो हम क्या करते थे, मोटा बनियान अंदर पहन के जाते थे, मोटा बनियान पहन के जाते थे ताकि डंडा पड़े तो पड़े लेकिन असर न करे। डंडा बेशक पड़ता रहे, असर यानी कितनी उल्टी सोच है, कितनी उल्टी सोच है भाई, डंडा पड़ता क्यों है, आप वो वजह दूर कर दें, आप वक्त पे जाएं, होमवर्क करके जाएं, डंडा नहीं पड़ेगा। नहीं, उस वजह को दूर नहीं कर रहे, मोटा बनियान पहन के जा रहे हैं ताकि डंडा असर न करे। आज सारी दुनिया के लोग अल्लाह की तरफ से आई हुई आफतों का मुकाबला ऐसे कर रहे हैं। मैसेजेस चलते हैं, कोरोना से डरना नहीं लड़ना है, कोरोना से डरना नहीं लड़ना है, अल्लाह के लश्कर से लड़ना है। तरसम नरसी बकाबा ए आराबी की राह के तू मीरवी बतुर्किस्तान अस्त। ए बद्दू, मुझे डर है तू काबे को नहीं पहुंच सकेगा, इसलिए कि जिस रास्ते पे तू चल पड़ा है वो काबे को नहीं तुर्की जा रहा है। पिशावर की गाड़ी में बैठ के आप कराची कैसे पहुंचेंगे, जो गाड़ी पिशावर को जा रही है आप उसमें बैठ के कराची कैसे जाएंगे, कराची में कराची की तरफ जाने वाली गाड़ी में बैठ के आप पिशावर कैसे पहुंच जाएंगे। और ये अकल न पब्लिक को आ रही है, न हुकूमत को आ रही है, न अवाम को आ रही है, न खवास को आ रही है, न सियासतदानों को आ रही है, न ये एमपीएस को आ रही है, न ये एमएनए को आ रही है, ये सब के सब अल्लाह पाक की तरफ से आई हुई आफतों से लड़ने की स्कीमें बनाते रहते हैं, स्कीमें बनाते रहते हैं, और ये स्कीमें बनाते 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 जहां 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 अपनी सारी ताकत खर्च करके पहुंचते हैं अल्लाह एक और आफत भेज देता है, और उससे निमटते निमटते अल्लाह एक और भेज देता है, उससे निमटते निमटते अल्लाह एक और भेज देता है। और अल्लाह फरमाते हैं वमा यालमु जुनूद रब्बिका इल्ला हु, मेरे लश्कर तो इतने हैं कि कोई जान नहीं सकता तुम कितने लश्करों से लड़ोगे, यूं ही लड़ते लड़ते कब्र में चले जाओगे, दोजख में जाओगे। कहते हैं एक शख्स ने एक अल्लाह वाले से कहा कि अगर जमीन आसमान कमान बन जाएं, जमीन आसमान कमान बन जाएं, और चलाने वाला अल्लाह हो, अल्लाह तीर चलाने वाला हो, जमीन आसमान कमान बन जाएं, तो नजात की क्या सूरत है, का नजात की सूरत यह है कि चलाने वाले के पहलू में खड़े हो जाओ, चलाने वाले के बगल में खड़े हो जाओ। लोग बीमारियों से तंग आए हुए हैं, महंगाई से तंग आए हुए हैं, आपस की लड़ाइयों से तंग आए हुए हैं, नफरतों से तंग आए हुए हैं, मसाइल से तंग आए हुए हैं, बच्चियों के रिश्ते नहीं हो रहे, बंदिश है, बच्चे को इतना पढ़ाया रोजगार नहीं मिल रहा, बंदिश है, दुकान खुली हुई है गाहक इधर जा रहे उधर जा रहे, मेरे पास नहीं आ रहे, सारा दिन दुकान पे बैठता हूं, गाहक भी आते हैं, कारोबार भी चलता है, पैसे गिनता हूं तो पैसे कम होते हैं, बीवी को खाविंद अच्छा नहीं लग रहा, खाविंद को बीवी अच्छी नहीं लग रही, मां बाप बच्चों से बेजार हैं, बच्चे मां बाप से बेजार हैं, भाई भाई से बात करने का रवादार नहीं रहा, पेट्रोल कहां जा रहा है, रुपया कहां जा रहा है, डॉलर कहां जा रहा है। कितने बेगुनाह हैं जो जेलों में पड़े हुए हैं, बेगुनाह से मुराद बेगुनाह नहीं, बेगुनाह से मुराद जिस जुर्म की वजह से डाला गया है, वो जुर्म उन्होंने किया ही नहीं, वो जुर्म नहीं किया उन्होंने,
पड़े हुए हैं, ना कोई सुनने वाला, ना कोई पूछने वाला, ना कोई इनकी हिमायत करने वाला। एक हकदार है, अदालत में जाता है, साल हा साल इतने उसको चक्कर लगवाए जाते हैं कि वो बेजार आके कहता है ठीक है ये चीज इसी की है भाई। इतने चक्कर लगवाए जाते हैं, जिन्होंने चोरों को पकड़ना था वो खुद चोर बन गए, जिन्होंने दिफा करना था वो खुद ही डाकू बन गए। ये कितने मसाइल हैं, कितनी परेशानियां हैं, कोई चीज आपको खालिस नहीं मिल रही इल्ला माशाल्लाह। दूध खालिस नहीं है, ऑयल खालिस नहीं है, घी खालिस नहीं है, मसाला खालिस नहीं है, कोई चीज आपको खालिस नहीं मिल रही। कितने मसाइल हैं, हाला का पानी खराब हो गया है। हमारे हाला का पानी इतना अच्छा होता था, इतना अच्छा होता था कि हैदराबाद के लोग जो यहां से शिफ्ट हो गए हैदराबाद में, वो जुम्मे जुम्मे इतवार इतवार छुट्टियों में आते थे, अपनी गाड़ियों की डिग्गियां कैनों से भर के यहां से ले जाते थे, सारा हफ्ता वहां पानी पीते थे। हाला का पानी खराब हो गया है, अभी अभी फिल्टरों पर लाइने लगा के खड़े होते हैं, फिल्टरों पर लाइने लगा के खड़े हुए, किसी ने घर में फिल्टर लगा लिया, किसी ने बाहर लाइनें लगा ली, क्या करें। फिल्टर तो लगाया लेकिन पानी कड़वा क्यों हुआ, पानी खराब क्यों हुआ, इसको कोई भी नहीं सोचता। कहते हैं यहां पे असल में बम धमाका हुआ था ना, बम धमाका हुआ था यहां हाला के करीब एक जगह, तो वो जमीन हिल गई थी ना, तो वो जो जर था ना जर वो हिल गया है, इसलिए पानी खराब हो गया है। और ये ऐसे ही है जैसे वो कह रहे हैं ना, ये अब इसको पलस्तर लगा लो ठीक हो जाएगा, नाली के पानी के नीचे फिल्टर लगा लो पानी साफ हो जाएगा। यानी अल्लाह पाक परेशानियां भेज रहे हैं कि हम उसके सामने झुकें, हम कह रहे हैं झुकेंगे नहीं, आपकी परेशानियों का दिफा करना हम अच्छी तरह जानते हैं। अगर मैं गलत कह रहा हूं आप बता दें, झुकेंगे नहीं, झुकेंगे नहीं, आपकी परेशानियों को झेलना हमें खूब आता है। अब पानी कड़वा करेंगे ना, हमारे पास पैसा बहुत आ गया है, हम फिल्टर लगा लेंगे, और जिनके पास पैसा नहीं है ना उनके लिए सबीलें लग गई हैं, फिल्टरों की सबीलें लग गई हैं, हम वहां से भर के ले आया करेंगे। अल्लाह कह रहे हैं जब तक झुकोगे नहीं मेरा ये सिलसिला बंद नहीं होगा, और तुम हार जाओगे अल्लाह जीत जाएगा। कितने मसाइल से निमटोगे, कितने मसाइल से लड़ोगे, कौन कौन से मसले का हल निकालोगे, कौन से मसले का हल निकालोगे, आखिर ही आज जाकर झुकोगे। तो पहले ही झुक जाओ। हमारे एक बहुत बड़े बुजुर्ग थे सैयदुत्ताइफा कुतुबुल अख्ताब, हजरत मौलाना हाजी इमदादुल्लाह साहब मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह, बहुत बड़े बुजुर्ग थे। ये जो मैंने नाम लिया ना, मौलाना कासिम नानोतवी, इमाम रब्बानी, मौलाना रशीद अहमद गंगोही, ये इनके मुरीद थे। तो ये खुद क्या होंगे, ये इनके मुरीद थे। उनकी आदत शरीफा ये थी कि कोई भी थोड़ी सी परेशानी आती ना, सर में दर्द हो गया, बुखार आ गया, तो बहुत हाय हाय करते थे, बहुत हाय हाय। भाई अल्लाह वाले को तो साबिर होना चाहिए, जिस हाल में अल्लाह रखे ठीक है, लेकिन वो हाय हाय बहुत करते थे। किसी ने कहा हजरत आप इतने बड़े अल्लाह वाले थोड़ी सी तकलीफ पे हाय हाय करना शुरू कर देते हैं। कहने लगे बेटा तकलीफ इसलिए आती है कि बंदा अपनी अपने आप को बेबस मजबूर और कमजोर जाहिर करे, जब बंदा छोटी परेशानी पे हाय हाय करके अपने आप को कमजोर साबित नहीं करता, अल्लाह उसे बड़ी भेजते हैं, यहां तक कि बंदा कहे कि अल्लाह मेरी बस है कर्म फरमा। इसलिए मैं छोटी पे ही हाय हाय करके अल्लाह से इम्तिहानों का दरवाजा बंद करवा देता हूं ताकि कहीं बड़ी ना आ जाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون। मैं खुशकी तरी में जहां कहीं परेशानियां भेजता हूं तुम्हारे अपने करतूतों की वजह से भेजता हूं, और परेशानियां क्यों भेजता हूं, इसलिए नहीं
कि गुस्से से बेकाबू हो जाता हूं, बल्कि इसलिए भेजता हूं ताकि कुछ तुम्हारी बुराइयों का यही कफारा हो जाए, दोजख से बच जाओ, और कुछ इन परेशानियों से परेशान होकर मेरी तरफ रुजू करो। जब तुम रुजू करोगे सब परेशानियां दूर कर दूंगा। हमारे हाजी साहब, हाजी अब्दुल वहाब साहब, एक बात सुनाते थे। वो फरमाते थे, एक था बच्चा, वो अपनी मां को अम्मी नहीं कहता था। होता है ऐसे, जब प्यार किसी और ने ज्यादा दिया हो तो उसको अम्मी कहेगा, अपनी मां को खाला कहेगा। मैं भी अपनी वालदा को खाला कहता था। जिस वालदा ने मुझे जना मैं उसको खाला कहता था, जो मेरी खाला थी उनको हमेशा अम्मी कहता था, यहां तक कि दोनों दुनिया से चली गई, इसको अम्मी नहीं कहा, इसको खाला नहीं कहा। होता है, तो एक बच्चा, उसने अपनी अम्मी को अम्मी नहीं कहता था। अच्छा, अम्मी और अब्बू की चाहत होती है कि मेरा बेटा मुझे अब्बू कहे और अम्मी कहे, ये उनकी चाहत होती है। आपका बेटा आपसे कहे चाचू, तो आपको गुस्सा आएगा, तेरा दिमाग खराब है, ऐसी की तेजी तुम्हारी, मैं तेरा बाप हूं, तू मुझे चाचू बना रहा है। तो मां की चाहत होती है, तो वो कहता नहीं था। अच्छा, शरारती भी टॉप का था, वो जबरदस्त शरारती था, गली में शरारतें करता, बच्चे उसकी ठुकाई कर देते, तो ये बेचारी मां भागी भागी जाती, बच्चों को भगाती, इसको उठा के ले आती, और ये रोजाना का मामूल था। और मां इसको समझाती, बेटा बेटा तू मुझे अम्मी कहा करना, तू क्यों नहीं मुझे अम्मी कहता। एक दिन मां को आया हुआ था गुस्सा, इसने बहुत समझाया लेकिन वो अम्मी नहीं कह रहा था। ये गया गली में और वही पुरानी शरारतें की, बच्चों ने पकड़ के इसको लगाई एक फेंटी जोरदार किस्म की, तो चीखा, हाय मैं मर गया, हाय मैं मर गया, हाय मैं मर गया। मां ने कहा लगने दो इसको, अम्मी नहीं कहता मुझे, इतना अरसा हो गया समझाते से, लगने इसको, लगने दो इसको। अब जब उसने देखा कि कोई आ ही नहीं रहा, रोज बचाने आती है, आज आई नहीं रही, जब उसने देखा कि कोई नहीं आ रहा तो उसने कहा अम्मी, तो मां बेकरार होकर भागी हुई गई, बच्चों को हटाया, इसको सीने से लगाया। हाइसा फरमाने लगे, फिर उस मां ने उन बच्चों को मारने की बजाय उनमें मिठाई बांटी कि तुम्हारी पिटाई की बरकत से मेरे बच्चे ने मुझे आज अम्मी कहा है। अल्लाह कहते हैं सारी परेशानियां इसलिए भेज रहा हूं ताकि मेरी तरफ रुजू कर लो, ताकि मेरे सामने जारी करो, गिड़गिड़ाओ और मेरे सामने झुक जाओ। हम कहते हैं नहीं, हम तो निमट लेंगे इन परेशानियों से, हमारे पास हल है, पैसा जो है। अगर आप जलजला भी भेज देंगे, हमारे घरों को गिरा देंगे, तो बाहर से फंड आ जाएगा, फिर हमारे घर भी बन जाएंगे। हुकूमत ऐलान भी कर देगी, हर जिसका घर गिर गया है हर एक को हम 50 लाख रुपए दे रहे हैं, 20 लाख रुपए दे रहे हैं। हमारे पास तो हर मसले का हल है। भाइयों, ये ठीक नहीं है, ये टेढ़ा रास्ता है, ये गलत रास्ता है, और ये बिल्कुल वो रास्ता है जो कौम समूद ने अपनाया। पता है क्या हुआ, कौम आद नाफरमान हुई, अल्लाह ने उन पे आंधी भेज दी, अम्मा आदुन फअहलकु बिरीहिन सरसरिन आतिया। वो जो कौम आद थी इतनी ताकतवर थी, 100-100 फुट उनके कद थे, 90-90 फुट उनके कद हुआ करते थे। हम उनके इलाके में गए, वादी अहकाफ, ये उनका इलाका है, सुनसान, कहीं नामो निशान भी नहीं है। सऊदी बॉर्डर से खुदाई करते करते एक ढांचा मिला है, ढांचा मिला है कौम आद में से एक का ढांचा। उसकी खोपड़ी को जब नापा गया तो 21 फुट की उसकी खोपड़ी थी, 21 फुट की खोपड़ी। आदमी कितना बड़ा होगा। नूह अलैहिस्सलाम ने, हूद अलैहिस्सलाम ने आके समझाया, कहने लगे किसके सामने आप हमें झुकाना चाहते हैं, मन अशद्दु मिन्ना कुव्वह, हमसे बड़ा ताकतवर कोई है? नबी से कह रहे हैं मन अशद्दु मिन्ना कुव्वतन, हमसे बड़ा ताकतवर कोई है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया अवलम यरू अन्ना अल्लज़ी खलक़हुम हुवा अशद्दु मिन्हुम कुव्वा, क्या इन पागलों ने ये नहीं देखा
कि जिस अल्लाह ने उनको बनाया वो इनसे बहुत ताकतवर है। चुनांचे अल्लाह ने उन पे आंधी भेजी, सखरहा अलैहिम सबअ लयालिन व समानियत अय्यामिन हुसूमन, सात रातें आठ दिन ऐसी जोरदार हवा चली, आंधी चली, कि जिनको हवा ने पहले पहले झोंके में उठाया, पहले झोंके में उठाया, वो सात रातें आठ दिन हवा में रहे। हवा का प्रेशर कम हो तो गिरे ना, हवा का प्रेशर ही कम नहीं हो रहा। हमारे नबी का इरशाद है, वो हवा इतनी जोरदार थी कि फरिश्ता उसे कंट्रोल न कर सका। अल्लाह ने कहा हट जा, इसको मैं खुद कंट्रोल करता हूं। इतनी ताकतवर हवा थी। बरीहिन सरसरन आतिया, आतिया उसे कहते हैं जो फरिश्ते के काबू में न रहे, फरिश्ता भी उसे कंट्रोल न कर सके। सात रातें आठ दिन इतने बड़े बड़े टनों टन के इंसान हवा में उड़ रहे थे, आपस में टकरा रहे थे, उनके धड़ अलग गिर रहे थे और उनके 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 धड़ अलग हो रहे थे, सर अलग हो रहे थे, उनकी टांगें अलग हो रही थी, घुटने अलग हो रहे थे। सात रातें आठ दिन जब हवा बंद हुई तब आके धड़ाम से वो सबके सब गिरे, कोई भी नहीं बचा। अच्छा, अल्लाह की शान, इसी आंधी में हूद अलैहिस्सलाम और उनके मानने वाले एक जगह बैठ गए और हूद अलैहिस्सलाम ने एक लाठी से एक दायरा बनाया, यूं दायरा बनाया और फरमाया इससे बाहर कोई ना जाए, अपने दामन भी समेट लो, इस दायरे के अंदर रहना, इस दायरे के अंदर अल्लाह की हिफाजत है, इसके बाहर हलाकत ही हलाकत है। इसी आसमान के नीचे बैठे हुए हैं, किसी गार में नहीं, आसमान के नीचे बैठे हुए हैं, उनका ये हशर हो रहा है और ये आराम से बैठे हुए हैं, कपड़े भी नहीं उड़ रहे। इनके बाद कौम समूद आई। कौम समूद ने सुना था कि हमसे पहले जो कौम आई थी उनको हवा ने हलाक किया, कहने लगे ऐसे करो, ऐसे घर बनाओ कि हवा आए तो घरों में घुस ही ना पाए। और वाकई उन्होंने ऐसे घर बनाए, वाकई उन्होंने ऐसे घर बनाए, ऐसे घर बनाए कि जैसी आंधी कौमें आग पे आई थी वैसी आंधी अगर आती तो इनके अंदर न जाती। ऐसे उन्होंने जिग जैग के साथ उन्होंने घर बनाए कि अगर हवा अंदर भी आए तो इधर टकराए, उधर टकराए, इधर टकराए, उधर टकराए, अंदर पहुंचते पहुंचते हल्की हो जाए, प्रेशर ही खत्म हो जाए। ऐसे उन्होंने टेक्निक के साथ घर बनाए। अल्लाह पाक ने फरमाया, अल्लाह पाक ने फरमाया तुम हवा से बच गए ना, हवा से बच गए, अजाब सिर्फ हवा थोड़े ही है, अजाब तो और भी बहुत है। चुनाचे अल्लाह पाक ने एक फरिश्ते को भेजा, उसने एक चीख मारी, सबके कलेजे फट गए। चीख को तो कोई नहीं रोक सकता ना, हवा को तो चलो उनकी जिगजैग इमारतों ने बचा लिया। हम बिल्कुल वही चाल चल रहे हैं, अल्लाह की तरफ से आई हुई आफतों का हल निकाल रहे हैं। आफतें कहां से आ रही हैं, किस वजह से आ रही हैं, उसको दूर नहीं कर रहे। ये अनाड़ीपना है, ये नासमझी है, ये नादानी है। हर अमल इंसान के जिस्म से जो सादिर होता है ना, उसका असर जरूर है, हर अमल का असर है। एक दुकानदार दुकान पे बैठा हुआ है, उसके पास एक गाहक आया, उसने कहा ये चीज कितने की है, कहा ये 50 रुपए की है, नहीं ये 200 रुपए की है, नहीं यार 150 में दे दो। अब वो चीज है 100 रुपए की खरीद, 100 रुपए की खरीद है, कहा नहीं यार 150, अब अल्लाह की कसम 160 की तो खरीद है। अब बजायर वो समझ रहा है कि कसम खाकर या बगैर कसम के भी झूठ बोलकर मैंने उससे 200 रुपए निकाल लिए, 200 रुपए निकाल लिए, 200 रुपए निकाल लिए, लेकिन वो कि ये 200 रुपए अपने साथ कितनी बड़ी बड़ी परेशानियां, कितनी बड़ी बड़ी मूजी बीमारियां, कितनी बड़ी बड़ी अल्लाह की नाराजगियां ला रहा है। ये 50 रुपए ऐसे ही नहीं आ रहे, अल्लाह के गैज़ो गजब को साथ ला रहे। एक नौजवान बैठा हुआ है, रात की तन्हाई है, मोबाइल में इंटरनेट का पैकेज है, उसने क्लिक किया फेसबुक को और उसमें नंगी फिल्में देख रहा है। अब उसको पता नहीं चल, अब वो समझ रहा है कौन देख रहा है, अब्बू भी सो गए, अम्मी भी सो गई, सारे सो गए, या तो अब्बू अम्मी भी वैसे ही होते हैं और अगर शरीफ होते हैं तो उनको पता ही नहीं चल रहा, लेकिन ये समझ रहा है कि मेरा ये अमल बेअसर है, खुदाए पाक की कसम उसका ये अमल बेअसर नहीं है, उसका ये अमल
असर जरूर दिखाएगा, आखिरत में तो दिखाएगा, दुनिया में भी दिखाएगा, दुनिया में भी दिखाएगा, दुनिया में भी दिखाएगा, दुनिया में भी दिखाएगा। जैसे जहर का असर है, मिर्चों का असर है, चीनी का असर है, शरबत का असर है, ऐसे ही अमल का भी असर है। हर अमल का असर है, झूठ का भी असर है, सच का भी असर है। हमें नजर आए ना आए, सबसे सच्चे नबी ने हमें इसकी खबर दी है। हमारे नबी का इरशाद है, जब मेरी उम्मत में जिना फैलेगा, फहाशी फैलेगी, उरियानी फैलेगी, अल्लाह पाक इनको ऐसी ऐसी बीमारियों में मुब्तला करेगा कि इनके आबाओ अजदाद ने उन बीमारियों के नाम भी नहीं सुने होंगे। हमारे नबी ने फरमाया, हमें इस पर यकीन होना चाहिए। हमारे नबी ने फरमाया, जब मालदार जकात नहीं देंगे, अल्लाह पाक कह साली मुसल्लत कर देगा, महंगाई कर देगा, जब मालदार जकात नहीं देंगे तो। यह होके रहेगा, यह होके रहेगा। हमारे नबी ने फरमाया, जहां कहीं माल का नुकसान हुआ या माल का नुकसान होगा, वो जकात के रोकने की वजह से होगा। यह हमारे नबी ने फरमाया, पक्की छक्की बात है। जो लोग कहते हैं मेरे 60,000 चोरी हो गए, मेरे घर से सोना चला गया और ये हो गया, और दुकान का दिवालिया हो गया, फुला मेरे पैसे खा गया। अभी हमारे शहर में अभी एक फ्रॉड हुआ है, 4G पता नहीं 3G। ये ऐसे नहीं हुआ। हमारे नबी का इरशाद है, जब कभी भी माली नुकसान होगा, वो ज़कात को रोकने की वजह से होगा। अब आप कहेंगे, नहीं नहीं हम तो ज़कात देते हैं। भाई आप सच्चे हैं या हुजूर सच्चे हैं? आप झूठे हो सकते हैं, हमारे नबी सच्चे ही सच्चे हैं। मुल्तान के हमारे एक दोस्त हैं, उनके वालिद साहब की जूस की फैक्ट्री है, जैसे हमारे टंडो आदम में ना पोली जूस, ऐसे ही उनकी मुल्तान में जूस की फैक्ट्री है। तो वो आए, कहने लगे कि जी बहुत परेशान है और हमारी फैक्ट्री है, लेकिन हम पे कर्जे चढ़ गए, हम मकरूज हो गए, दिवालिया हो गया है। मैंने कहा कैसे? कहा बस वो जूस जो हम बनाते हैं ना, अल्लाह की शान, उस जूस में केमिकल थोड़ा ज्यादा डल गया, अब पूरे मुल्क में जूस फैल गया, पूरे मुल्क में हमने जूस भेज दिया, लेकिन चूंकि केमिकल थोड़ा ज्यादा डल गया था, लिहाजा वो फूल गया और खराब हो गया, सबने वापस कर दिया, बेकार हो गया। तो हमें जो सरमाया लगाया वो भी गया, जो नफा मिलना था वो भी गया, उल्टे हम मकरूज हो गए। तो मैंने उनसे कहा, अल्लाह के नबी का इरशाद है, माली नुकसान जकात की कोताही की वजह से होता है। कहने लगे, नहीं नहीं मेरे अब्बा तो इतने माशाल्लाह मोहतात हैं, गिन गिन के जकात देते हैं। मैंने कहा नहीं, आपका हिसाब गलत हो सकता है, अल्लाह के नबी का फरमान गलत नहीं हो सकता। वो चला गया अपने वालिद के पास। अगले दिन उसका फोन आया कि आपके कहने पर हमने दोबारा अलिफ से लेके ये तक हिसाब किया, वाकई थोड़ी सी कमी निकली। वमन अस्दक मिन अल्लाह क़ीला, वमन अस्दक मिन अल्लाह हदीसा, अल्लाह से ज्यादा कोई सच्चा नहीं है। हर चीज का असर है, हर अमल का असर है। अगर हम आमाल ठीक कर लेंगे, अल्लाह हालात को ठीक कर देगा। आमाल ठीक नहीं करेंगे, लगाते रहें जोर। लोग कहते थे पीटीआई आएगी तो नया पाकिस्तान बन जाएगा, और पाकिस्तान पता नहीं क्या से क्या बन जाएगा। क्या हुआ? कुछ भी नहीं हुआ। इनके बाद जो आएंगे वो भी कुछ नहीं कर सकेंगे, उनके बाद जो आएंगे वो भी कुछ नहीं कर सकेंगे जब तक मैं और आप तो बताएब होकर अपने अल्लाह के सामने न झुक जाए। अल्लाह ठीक करेगा सब। बताओ कौन ठीक करेगा? अल्लाह करेगा। अल्लाह ठीक करेगा। और उसके लिए ठीक करना कोई मसला नहीं है, आपके मिस्त्री मजदूरों के लिए गिरी हुई इमारत को बनाने में महीनों चाहिए, अल्लाह को बिगड़े हुए निजाम को बनाने में महीनों नहीं चाहिए, इशारा चाहिए।
انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون, जब वो करने का इरादा करेगा तो कुन कहेगा फिर वो हो जाएगा। भाइयों सारी बात का निचोड़ खुलासा अपना माइंड बना लें, अपनी सोच बना लें, अपना अपनी अपनी जहनीयत बना लें। जब कभी परेशानी आएगी सोच कहां फॉल्ट हुआ है, कहां चूक हुई है, कहां गलती हुई है, ये सोचना छोड़ दें कि इसने ये किया है उसने वो किया है, किसी और की गलती की वजह से कोई और नहीं पकड़ा जाता, अल्लाह जालिम नहीं है। और अगर आप पे किसी ने जादू कर भी लिया है, किसी ने बंदिश कर भी ली है, किसी ने तावीज दफन कर भी लिए हैं, तो भी उनका असर तब जाहिर होगा जब अल्लाह चाहेगा। अल्लाह नहीं चाहेगा जाहिर नहीं होगा। जिनको अल्लाह ने ढील दी हुई है, जिनको अल्लाह ने ढील दी हुई है, हम इतनी बददुआएं कर रहे हैं फिर भी उनको कुछ नहीं हो रहा, तो बददुआ में तो तावीज से ज्यादा असर है, बददुआ में तावीज से ज्यादा असर है, बददुआ में जादू से ज्यादा असर है। जिन उम्मत के दुश्मनों के लिए बददुआएं हो रही हैं, बैतुल्ला में बददुआएं हो रही हैं, मस्जिद नबवी में बददुआएं हो रही हैं, जुम्मे के खुतबों में बददुआएं हो रही हैं, उनको तो कुछ भी नहीं हो रहा। हालांकि बद्दुआ ज्यादा असरअंदाज है, लेकिन बात यह है हम ठीक ना हो तो फिर कैसे ठीक हो। हम कहते हैं अल्लाह मियां हम तो ठीक होंगे नहीं, इनको पकड़ कैसे होगा। अल्लाह कहते हैं ठीक है तुम मोमिन हो, लेकिन करतूत तो तुम्हारे भी वही हैं जो उनके हैं। जब साल शुरू होता है तो वो भी नाश्ते और शराबे पीते हैं, तुम भी तो नाश्ते शराबे पीते हो। वो शादियां करते नहीं हैं, तुम शादियां करके जिना करते हो। वो मुझे न मानकर मेरे नाफरमान है, तुम अपने ओके नाफरमानियां करते हो। वो हुजूर को न जानकर उनके खिलाफ चल रहे हैं, तुम हुजूर के मिलाद मना के उनकी नाफरमानियां कर रहे हो। कोई हल नहीं है सवाए इसके कि अल्लाह के सामने हम झुक जाएं, बस कोई हल नहीं इसके सवा, कोई हल नहीं है इसके सवा, कोई हल नहीं है। इसलिए कि परेशानियां भेजने वाला कह रहा है जब तक झुकोगे नहीं ये मसाइल हल नहीं होंगे, वो खुद कह रहा है। अपना जहन ये बना लें यार, ये तकरीर नहीं कर रहा हूं मैं, एक छोटा सा मसला है जिसको समझना चाहता हूं, आपको अर्ज करना चाहता हूं कि ये मसला हम समझ जाए ना तो मसाइल का हल होना मुश्किल नहीं है, फिर आसान हो जाएगा। पता चल गया ना कि दीवार में दरार क्यों आ रहा है, नीचे जमीन खोखली हो रही है, तो भाई आसान है ना, थोड़ी सी खुदाई करके मट्टी भर के दोबारा सीमेंट का फर्श बना के और उसको पलस्तर लगा ले, अब नहीं फटेगी। ये समझ जाए, ये बात समझ जाएं, ये बात समझ जाएं, कोई परेशानी उसकी मर्जी के बगैर नहीं आई, उसने भेजी है। क्यों भेजी है? अपने आप को देखें, अपने गरेबान में झांकें, और अपने गरेबान में झांकना बड़ा मुश्किल है। इंसान को अल्लाह, इंसान ऐसा बना हुआ है, ऐसी बनावट है उसकी कि वो औरों की तरफ उंगलियां बहुत जल्दी उठाता है, अपने आप को कसूरवार बहुत देर से समझता है। ये ढीठपना इंसान का, इंसान का ढीठपना।
नहीं मानता, नहीं समझता। कहता नहीं। एक साथी आए, कहने लगे जी बहुत परेशान है, बच्चियों के रिश्ते नहीं हो रहे, लोग आते दिखें देखने के लिए फिर वापस ही नहीं आते, बच्चे जवान हो गए, इतना पढ़ा लिया नौकरी ही नहीं लग रही, इतने परेशान हैं हम। मैंने कहा घर का क्या हाल है? कहा अल्लाह का शुक्र है मेरी बच्चियों को यासीन शरीफ भी याद है, सारी बच्चियों ने कुरान पढ़ा हुआ है, और अल्लाह का शुक्र है बच्ची की माँ नमाज भी पढ़ती है, आप मैं भी नमाज पढ़ता हूं। अच्छा केबिल है तो मुस्कुराने लगे, केबिल है तो मुस्कुराने लगे, कहा केबिल तो है, केबिल कौन देखता है? जवान बच्चियां देखती हैं, क्या देखती हैं उसमें, क्या देखती हैं? मक्का मदीना देखती हैं, क्या देखती हैं? इंसान अपने ऊपर आंच नहीं आने देता, खुद जैसा चाहे गलत चले, कहता मेरे जैसा तो पाक ही नहीं कोई। अल्लाह ताला फरमाते हैं फला तुज़क्कू अन्फुसकुम हुवा आलमु बिमन इत्तका, अपने आप को पाक मत बताओ, अल्लाह को पता है कि तुम क्या हो। ये कुरान की आयत है, फला तुज़क्कू अन्फुसकुम, अपनी तारीफें मत करो, अपने आप को पाक साबित मत करो, अल्लाह को पता है कि कौन पाक है कौन नापाक है। यार ये सोच हम बनाएं, ये सोच बनाएं, मसले हल होते चले जाएंगे, हल होते चले जाएंगे, हल होते चले जाएंगे। मैं एक हकीम के पास गया, तबीयत मेरी खराब हो गई, अल्लाह के रास्ते में था तबीयत खराब हो गई, तो मुझे एक दोस्त ना लाहौर लेकर गए हकीम के पास, उसने मुझे नब्ज देखी, कहने लगे मौली साहब पकौड़े खाना छोड़ दो, आपके अंदर बेसन फिर रहा है और आपकी ये तबीयत बेसन की, और अल्लाह की शान मैंने उसी दिन कड़ी खाई थी, कड़ी खाई थी, उसने मुझे बताया, मैंने कड़ी से परहेज करना शुरू कर दिया, अल्लाह ने तबीयत ठीक कर दी। काश कि कोई ऐसा नब्बाज हमें मिल जाए जो हमारी नब्ज पकड़ के बताए ये फॉल्ट है दूर करो हालात ठीक हो जाएंगे। हमारे नब्बाज मर गए, हमारे नब्बाज अल्लाह ने वापस बुला लिए, हमारे अपने गुनाहों की नौसत की वजह से अब लुटेरे बैठे हुए, डाकू बैठे हुए और पैसे के हरीस बैठे हुए, जो जाएगा पर्ची लिख के दे देंगे, पर्ची लिख के दे देंगे, पर्ची लिख के दे देंगे, वजीफा लिख के दे देंगे। अच्छा जी फलां की लड़की है उससे मुझे इश्क हो गया है, उससे शादी करनी है, अच्छा ये पर्ची ले लो जाके दफन कर दो, इंशाल्लाह वो तुम्हारे कदमों में होगी। हाय कितना बड़ा जुल्म है, कितनी उल्टी चाल है, कुफर चूं काबा बरखे जद कुजा मानद मुसलमानी। जब ये दाढ़ियों टोपियों वाले ये हरकतें करेंगे बताओ दीन कहां से आएगा। मुझे एक मदरसे के तालिबे इल्म ने फोन किया, सच्ची बात सुना रहा हूं, मदरसे के तालिबे इल्म ने फोन किया, कहने लगे जी मेरा जीना अजीरन हो गया है। मैंने कहा क्यों? नींद नहीं आती, परेशान हूं, बेचैन हूं। क्यों? एक लड़की से मोहब्बत हो गई है, आप कोई वजीफा बताएं उससे शादी हो जाए। बहुत वजीफे किए हैं मैंने, पता नहीं क्या मसला है, उसके मां बाप राजी नहीं हो रहे। तो पहले तो मुझे आया गुस्सा, लेकिन फिर मैंने कहा गुस्सा होऊंगा तो ये फोन बंद कर देगा, हुजूर का उम्मती इसी मर्ज में मुब्तला मर जाएगा, क्यामत के दिन हुजूर मुझे पकड़ लेंगे। अभी आया है तो इसको हल बताओ। मैंने उससे कहा बेटा बात यह है कि आपको उससे क्यों इश्क हो गया है, ख्वाब में आई थी या वैसे देखा था उसको? का बस देखा था तो दिल आ गया। तो मैंने कहा ये देखना जायज था का नाजायज था? तो मैंने कहा एक दफा देखने से कोई इतना मस्त नहीं होता, मुसलसल राबते होते हैं फिर जाके दिल का ये हाल बनता है, का वो तो होता है। मैंने कहा आपका उससे बात करना जायज है का नाजायज है? तो मैंने कहा जिस रिश्ते की बुनियाद में आप हराम डाल रहे हैं, जिस मस्जिद की बुनियाद में आप गोबर डाल रहे हैं, तो इस रिश्ते से आपको अल्लाह की रजा और रहमत और बरकत मिलेगी
या मसाइल पैदा होंगे, का मसाइल पैदा होंगे, लेकिन ये बात मुझे अब तक तो किसी ने नहीं समझाई। मैं जिसके पास भी गया उसने मुझे वजीफा बताया, वजीफा कर करके दिमाग खुश्क हो गया है, इसलिए आपको फोन किया। उसके बाद उसका फोन आया, उसके बाद दिल ठंडा हो गया है, अब कोई चाहत नहीं रही, बस जहां अल्लाह करा दे ठीक है। अल्लाह ऐसे नब्बास पैदा कर दे जो उम्मत की नब्ज पकड़ के कहें ये काम छोड़ दो ठीक हो जाएगा। ये जो मैं हर मजलिस के बाद नहीं दुआ करता हूं, या अल्लाह हर शहर में खानकाएं बना, हर इलाके में खानकाएं बना, हर इलाके में अहलुल्ला पैदा फरमा, ये इसलिए करता हूं कि इसके बगैर मसला हल होने वाला नहीं है। मसाइल का हल साजो सामान जमा करना नहीं है, मसाइल का हल अल्लाह को राजी करना और उन नाफरमानियों से बाज रहना, उनसे तौबा तायब होना जिन नाफरमानियों की वजह से मसाइल आते हैं, मसाइल आते हैं। हमारे नबी का इरशाद है, मा तहाब इसनान फयफर्रक बैनहुमा इल्ला बिज़म्बिन युहदिसुहु अहदुहुमा। हमारे नबी फरमाते हैं दो शख्स आपस में इनकी बड़ी मोहब्बत होती है, बड़ा अच्छा ताल्लुक होता है, बड़ा अच्छा दोस्ताना होता है, अचानक इन दोनों में जुदाई पड़ जाती है, मोहब्बतें नफरतों से बदल जाती हैं। आप फरमाते हैं इल्ला बिज़म्बिन युहदिसुहु अहदुहुमा, इनमें से किसी से गुना होता है, उस गुना की सजा में अल्लाह इनकी मोहब्बत को नफरत से बदल देता है। कितनी बहुएं हैं जो अपनी सासों की नौकरानी बनकर उनकी खिदमत चाकरी कर रही थीं और अचानक ऐसा ऐसी उनकी फिरकी फिरी कि वो उनकी दुश्मन बन गईं। तो इन इन सासों को सोचना चाहिए, ये नहीं कि ये भी दुश्मनी करने के लिए खड़ी हो जाएं, इनको सोचना चाहिए ये मोहब्बत नफरत से क्यों बदली है। सास को बहू से मसाइल होते हैं, बहू को सास से मसाइल होते हैं, नंद को भाभी से मसाइल होते हैं, भाभियों को नंद से मसाइल होते हैं। हर परेशानी में अगर अपने आप को चेक करेंगे कहीं ना कोई फॉल्ट होता है, कहीं ना कहीं कोई फॉल्ट, कहीं नमाज में सुस्ती हो गई है, बस हाल आ जाएगा, कहीं कोई नाफरमानी की है, हाल आ जाएगा, परेशानी आ जाएगी। अब हमारा क्या है, परेशानी आती है हम उसी के पीछे पड़ जाते हैं। तो क्या ख्याल है, कौन कौन इसके लिए तैयार है कि हमेशा अपना यह जहन बना लें, हर परेशानी किसकी तरफ से आती है और किस वजह से आई है, इसको रो रो के अल्लाह से मांगा करें। अब वो नब्बास तो रहे नहीं, कहां से लाएं जो आपकी नब्ज पे हाथ रख के आपसे कहें आज तुमने अपने बाप से जो ऊंची आवाज में बात की थी ना उसकी वजह से ये मसला, जा जाके उसके पांव पकड़ मसला हल हो जाएगा। कहां से लाएं वो नब्बास, कहां से लाएं वो नब्ज शनास, आज जो तेरी बीवी से गर्मा गर्मी हुई है ना इस वजह से आज मुराकबे में तेरा दिल नहीं लग रहा, आज दिल तेरा दिल अल्लाह अल्लाह नहीं कर रहा, आज जो तूने दुकान पे बैठ के गाग से झूठ बोला है ना इसलिए नमाज का खुशू खुशू बर्बाद हो गया है, आज जो तेरी जेब कटी है ना वो जो फकीर आया था मोहताज आया था तूने से तूने बजाय इसके कि उससे माजरत कर ले करते तुमने उसको डांट दिया उसके उसकी सजा में अल्लाह ने तेरी जेब कटवाई है। कहां से लाएं ऐसे नब्बाज, जब ऐसे नब्बाज नहीं है तो हमें चाहिए कि जब कभी परेशानी आए अल्लाह पाक से दुआ करें, ए अल्लाह जिस गुनाह की वजह से यह मसला आया है ए अल्लाह वो गुनाह माफ कर दे और मुझे सुझा भी ताकि मैं आइंदा उससे बचूं। हमेशा के लिए जहन बना लेंगे, छोटी परेशानी आए बड़ी परेशानी आए दो दुआएं करनी है, ए अल्लाह जिस गुनाह की वजह से आई मुझे इल्हाम भी फरमा मुझे सुझाव भी दे ताकि मैं आइंदा ना करूं, मैं छोड़ने के लिए तैयार हूं।
एक मिसाल देता हूं, बात लंबी हो गई है, खत्म करता हूं। एक खाविंद और बीवी में बहुत ज्यादा मोहब्बत थी। जब खाविंद घर में आता तो बीवी आगे बढ़ के उसका हाथ पकड़ के उसके हाथ का बोसा लेती और उसको बिठाती, आप तशरीफ रखें मैं खाना ले आती हूं, पानी का गिलास लाई, एक टप लाई, खाविंद के हाथ धुलाए और फिर दस्तरखान बिछाया, उसके सामने लाके खाना रखा, खुद भी इसके साथ बैठ गई। कैसी तबीयत है आपकी? ठीक है आप? मोहब्बत से बातें कर रहे हैं। ये जिंदगी चल रही थी, अचानक एक दफा ऐसे हुआ कि खाविंद आया तो बीवी उठी ही नहीं। बेगम क्या हाल है? ठीक है। खाना वो रखा हुआ है, खा लो जाके। बताइए ये खाविंद सोचेगा कि नहीं सोचेगा? क्यों क्यों, वजह क्या है, वजह क्या है? अच्छा, इसके भाई की शादी थी और ये मुझे एक महीने से कह रही थी भाई की शादी है, मुझे इजाजत देना जरूर। तो मैंने जो कल निकलते वक्त कहा ना, नहीं नहीं छोड़ो, शादियां होती रहती हैं, ये है असल वजह। अब वजह मालूम हो गई, इसका हल उसको कपड़ों का जोड़ा ला कर दे और उसको पैसे दे और उसको गाड़ी में बिठाए, खुद जाके छोड़ के आ जाए, मसला हल। बीवी खाविंद की मोहब्बत है। खाविंद आया घर में तो पहले आता था सीधा बीवी को, बेगम अस्सलाम वालेकुम, तबीयत ठीक है, बच्चे ठीक हैं, कोई मसला तो नहीं, कोई परेशानी तो नहीं? अच्छा ठीक। अब आके बैठा, बेगम खाना लाओ। अब एक दिन आया, मुंह पे 12 बज रहे थे, एकदम कमरे में घुस गया, कंबल ओढ़ के लेट गया, न खाना पूछा, न सलाम न कलाम, ऐसे आके मुंह बना के बैठ गया। अब बताओ बीवी सोचेगी कि नहीं सोचेगी मेरे खाविंद को क्या हुआ है? सोचेगी कि नहीं सोचेगी? यार हम क्यों नहीं सोचते, ये मसला क्यों आया, मेरे मालिक की नजरे करम क्यों फिर गई है, क्या मसला है, कौन सी गलती हुई है, कहां मैंने उसकी नाफरमानी की है? क्यों नहीं सोचते? पता है क्यों नहीं सोचते? इसलिए नहीं सोचते कि हमने उसकी माननी नहीं, हमने सुधरना ही नहीं, हमने तो इस दुनिया को जन्नत बनाया हुआ है, जो जीता है तो भी ठीक है, नाराज होता है तो भी ठीक है, हमारी तो जन्नत यही है, किसने देखी है वो जन्नत जो मरने के बाद मिलेगी? जिसने अल्लाह पाक की मानने की ठान रखी हो ना, ठान रखी हो, वो ढूंढेगा, या अल्लाह मैं तुझे राजी करके रहूंगा। एक बद्दू बैतुल्ला का तवाफ कर रहा था और दुआ कर रहा था, अल्लाहुम्मा उफिरली, ए अल्लाह मुझे माफ कर दे, ए अल्लाह मुझे माफ कर दे। आगे पता है क्या कहा? फइल्लम तगफिर फगफिर, ए अल्लाह अगर माफ नहीं करना ना फिर भी कर दे। हमारे हाई साहब फरमाने लगे, एक शख्स बैतुल्ला शरीफ के बाहर पानी की सबील लेके बैठा हुआ था, लोगों को मक्के में गर्मी ज्यादा होती है ना, अब तो कूलर वूलर लग गए, हर जगह मिनरल वाटर चल रहा है, तो वो पानी पिला रहा था और पानी पिलाते हुए दुआ कर रहा था, या इलाही या मौलाना नहनु अबीदुकल्ला तनसाना, ए हमारे आका ए हमारे मौला, हम तेरे बंदे हैं, हमें भूलना नहीं, भूलना नहीं है। एक दफा मैं तवाफ कर रहा था तो जल्दी जल्दी, तो एक औरत जरा सिलो रफ्तार से तवाफ कर रही थी, तुर्की की थी शायद, पूरे बुरके के साथ तवाफ कर रही थी, तो गुजरते हुए मेरे कान में उसका एक जुमला पड़ा, जिसने मेरे तवाफ को जानदार बना दिया। वैसे तवाफ वैसे ही गफलत से हो रहा था, उसके वो जो जुमला कह रही थी ना तवाफ करते करते, उसके जुमले ने सारे तवाफ को जानदार कर दिया। वो पता क्या कर रही थी,
या रब्बना ला तनसाना, नहीं रब ला तनसानी, रब ला तनसानी, अल्लाह मुझे भूलियो नहीं, अल्लाह मुझे भूलना नहीं। तू भूल जाएगा तो क्या होगा, कहां जाएंगे, तू ही तो है हमारा एक। हिंदुओं के तो बहुत सारे हैं, मंदिरों में अलग हैं, घरों में अलग हैं, दुकानों में अलग हैं, मेरा तो एक ही है तू, तू भी छोड़ देगा तो कहां जाऊंगा। सारे मसलों का हल अल्लाह पाक के सामने रोना, गिड़गिड़ाना, रुजू करना, देखे मसले हल क्यों नहीं होते। और अगर आप अपनी जिंदगी को बदलना नहीं चाहते, बस फिर चलते रहें, भुगतते रहें। कज़ालिक अलअज़ाब वल अज़ाबुल आखिरत अकबर लौ कानू यअलमून, ये अज़ाब अलग है, अगला अज़ाब अलग तैयार खड़ा है। अल्लाह कहते हैं लौ कानू यअलमून, काश तुम्हें समझ होती, काश तुम में कोई अकल होती, काश तुम कुछ सोचते कि हम क्या कर रहे हैं। इसलिए ये बुनियादी बात है कि दुनिया को मुसाफिर खाना समझना चाहिए, दुनिया से दिल नहीं लगाना चाहिए, और अगर दिल में ख्वाहिशात पैदा हों तो अपने नफ्स को टालते रहें। थोड़ा सब्र कर लो, जन्नत में कर लेंगे, थोड़ा सब्र कर लो, जन्नत में कर लेंगे। एक दफा सफर में हम गए तो बच्चा, दूध पीता बच्चा, छोटा बच्चा साथ, माँ फीडर अपने घर भूल गई, फीडर जिसमें वो माँ दूध नहीं डाल के देती, शीशी प्लास्टिक की, वो घर भूल गई। अब एक घंटे का सफर है, अब बच्चा रोए, मामा दूध चाहिए, मामा दूध चाहिए, माँ कह रही है बेटा एक घंटा रह गया है, थोड़ा सफर कर, कर करीब है, एक घंटे में पहुंच जाएंगे, फिर तुझे दूध पिलाऊंगी, अभी कहां से लाऊं फीडर, गाड़ी में फीडर कहां से आएगा। बस यही बात है, नफ्स कहेगा थोड़ी सी तो फिल्म देख ले, वो देख वो कौन आ रही है, थोड़ा सा तो हराम खा ले, थोड़ा सा तो झूठ बोल ले, थोड़ी सी तो गीबत कर ले, थोड़ी सी तो थोड़ी सी तो अल्लाह की नाफरमानी कर ले। हम अपने आप को कहेंगे नहीं, थोड़ा सब्र कर, जन्नत में मजे करेंगे, थोड़ा सा सब्र कर। एक बुजुर्ग कहा करते थे, एक बुजुर्ग कहा करते थे, जिंदगी गुजारो रमजान की तरह, मौत हो जाएगी ईद की तरह। ईद के दिन कितना मजा आता है, बस यही हाल मौत के वक्त होगा, जब फरिश्ते सैकड़ों हजारों की तादाद में फरिश्ते आपको लेने आ जाएंगे, और ऐसी जन्नत के मनाजर आपको दिखाए जाएंगे कि आप खुद ही चाहेंगे कि इस गंदी दुनिया से निकलूं ताकि इस जन्नत में जाऊं। बड़ा मजा आएगा, बड़ा मजा आएगा, बड़ा मजा आएगा, हुजूर का दीदार होगा, अल्लाह से मुलाकात होगी, अंबिया का दीदार होगा, अहलुल्लाह का दीदार होगा। तारुफ कराया जाएगा, इसको जानते हो, नहीं ये तुम्हारे परदादा हैं, अच्छा ये थे मेरे परदादा, उस जमाने में तस्वीरें नहीं थी ना, इसको जानते हो, नहीं अरे इसको नहीं जानते, ये इमाम हुसैन है, अल्लाह अकबर, पांव में गिर जाएगा। इनको जानते हो, नहीं ये इनके बड़े भाई इमाम हसन है, अच्छा वाह वाह मजे हो गए। इनको जानते हो, ये सिद्दीक अकबर हैं, इस उम्मत में सबसे अफजल हैं। इनको जानते हो, हाँ इनसे तो बट देख के डर लग रहा है, यही तो उमर बिन खत्ताब हैं। इनको जानते हो, ये तो बड़े शर्मीले हैं, का यही तो उस्मान बिन अफान हैं। इनको जानते हो, ये तो बड़े दिलेर लग रहे हैं, कहां यही तो शेर खुदा हैं। ये कोई हदीस नहीं है, एक मिसाल अर्ज कर रहा हूं, कितना मजा आएगा। हाला याद आएगा, आपसे पूछता हूं, हाला याद आएगा, नहीं आएगा यार, ये गंदी नालियां और ये मट्टी से भरी हुई सड़कें कहां याद आएंगी। इनको जानते हो, ये जो लंबे कद वाले बहुत बड़े बड़े, नहीं अरे यही तो तुम्हारे बाबा आदम है, जाओ जाके इनसे मुसाफा करके आओ। ये हदीस नहीं है, एक मिसाल, एक मंजर पेश कर रहा हूं, इसलिए कि जन्नत में हमारे नबी का इरशाद, अल्लाह पाक कुरान पाक फरमाते हैं जो चाहोगे ना वो हो जाएगा। अचानक सूरज से ज्यादा रोशन, खुशबू से ज्यादा मुअत्तर, यूसुफ अलैहिस्सलाम से ज्यादा हसीन,
एक चेहरा नमूदार होगा। पूछा जाएगा जानते हो, कह नहीं, कह यही तो मोहम्मद मुस्तफा है। ये हदीस नहीं है, बार बार कह रहा हूं, कहीं कोई छोटा सा क्लिप बना के चढ़ा दे और फिर लोग समझेंगे ये हदीस है, हदीस नहीं है। ये एक मिसाल समझा रहा हूं कि ये सब कुछ हो सकता है और होगा, कितना मजा आएगा। आज फेसबुक से नजरें बचा लो, आज यूट्यूब से नजरें बचा लो, आज टिकटॉक से अपने आप को बचा लो, आज की पबजी से अपने आप को बचा लो, आज की इन गंदों गंदगी से भरी हुई लड़कियों से अपनी निगाहों को बचा लो। लड़कियां लड़कों से अपनी निगाहों को बचा लें, ये सब मजे अल्लाह कराएगा। कहो इंशाल्लाह। वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसकुम वलकुम फीहा मा तदऊन। मेरे बंदे यहां तुम मान के आ जाओ मेरी, तुम जो चाहोगे वो भी करूंगा, जो कहोगे वो भी करूंगा। और वो क्या अजब लम्हा होगा जब अल्लाह का दीदार होगा। इन्नल्लाह यतजल्ला लना वाहिकन, आबिल सलाम फरमाते हैं पहली दफा जब अल्लाह पाक का दीदार होगा ना, अल्लाह हंस रहा होगा। अल्लाह जब दीदार कराएगा तो यूं नहीं पूछेगा, हाँ भाई सारे ठीक हो ना, यूं नहीं, हर एक से अलग अलग पूछेगा, क्या हाल है, ठीक तो हो, फिर इससे पूछेगा, फिर इससे पूछेगा, फिर इससे, हर एक से अलग अलग अल्लाह पूछेगा क्या हाल है। दुनिया की तकलीफों से घबरा तो नहीं गए थे मेरे बंदे? दुनिया में तकलीफें इसलिए नहीं भेजी थीं कि तू मेरी नजर में जलील था, दुनिया में तुझे इसलिए तकलीफें दी कि मैं तुझे आज का दिन दिखाना चाहता था। अगर मैं तुझे ढील दे देता, तेरी रस्सी खोल देता, तू बागी हो जाता, नाफरमान हो जाता और बुराई में चला जाता, मेरे बंदे आज का दिन तो तुझे नसीब ना होता था। मैंने तुझे कस के रखा, थोड़ी बुराई हुई फौरन परेशानी एकदम सीधा, थोड़ी बुराई हुई एकदम परेशानी फौरन सीधा, तभी तो तुझे आज का दिन नसीब हुआ। अब क्या करें, क्या करें, क्या करें, तौबा करें, क्या करें, तौबा करें। वतूबू इलल्लाह जमीअन अय्युहल मुमिनून लअल्लकुम तुफ्लिहून। ए ईमान वालो सब तौबा करो, कोई पीछे न रहे। यार देखो तो सही कैसी मोहब्बत है अल्लाह को, कह रहे सारे आओ, एक भी पीछे न रहे, क्योंकि वो भी तो मेरा ही है ना, वो भी तो मेरा ही है। मां दस्तरखान पे एक मां के आठ बच्चे हैं, आठ बच्चे हैं, दस्तरखान बिछाया गया, खाना शुरू हो गया, जो बैठा दिए उसने रोटी को और सालन को रगड़े, लेकिन मां बेचारी देखती रहेगी कितने हो गए कौन रह गया, पूछेगी नहीं पूछेगी, और किसी को याद नहीं रहेगा, इसको याद रहेगा। इफ्तारी के वक्त क्या हाल होता है, इफ्तारी के वक्त क्या हाल होता है, कैसे टूटते हैं दस्तरखान पे, लेकिन मां को उस वक्त भी नजर होती है कौन सा बच्चा बैठा कौन सा नहीं बैठा। अल्लाह मां से हजारों गुना ज्यादा अपने बंदों पर मेहरबान है। अल्लाह कहते हैं वतूबू इलल्लाह जमीअन अय्युहल मुमिनून, ए ईमान वालों तौबा करो सब के सब, एक भी पीछे न रहे, सब तौबा करो कोई पीछे न रहे। तो आप में से आज तक जिस जिस से जो जो गुनाह हुआ, अल्लाह पाक की नाफरमानी हुई, उस पर कौन कौन सच्ची तौबा करता है? सच्ची करना, ऐसे ही फॉर्मेलिटी नहीं, सच्ची करना, नहीं करेंगे ना फरमानियां, कहो ना फरमानियां नहीं करेंगे, आज तक जो हो गई तौबा करते हैं। मैं सीधा हो जाऊं सब ठीक हो जाएगा, हम कहते हैं वो सीधे हो जाएं। और हुक्मरानों का तो गिला करना ही छोड़ दो, हुक्मरानों का गिला करना छोड़ दो, इनका गिला मत करो। इनका गिला करना छोड़ दो, करने दो इनको जो कर रहे हैं। आप ऊपर वाले से यारी पक्की लगाओ, ऊपर वाले से अपना ताल्लुक ठीक करो, देखो
अल्लाह दो कामों में से एक करेगा, या इनको सीधा कर देगा या इनको हटा के अच्छों को ले आएगा। हमें किसी से दुश्मनी थोड़ी है, जो सीधा हो जाए हम उससे मोहब्बत करेंगे, लेकिन ये होगा तब जब मैं सीधा हो जाऊं। जानियों के हुक्मरान जानी होते हैं, शराबियों के हुक्मरान शराबी होते हैं, हराम खोरों के हुक्मरान हराम खोर होते हैं, जालिम के हुक्मरान जालिम का हुक्मरान जालिम होगा, नेकों का हुक्मरान नेक होगा। भाई ईसाइयों का जो पादरी होगा वो उनमें सबसे बड़ा ईसाई होगा ना, हैं? मुसलमानों का जो इमाम होगा वो इनमें सबसे बड़ा मुसलमान होगा ना, जो मुसल्ले पे खड़ा होगा वो मुक्तदियों से अच्छा ज्यादा अच्छा होगा ना दीन के लिहाज से। बस यही बात है, किसी का गिला ना करें, अल्लाह से लो लगाएं, अल्लाह से ताल्लुक मजबूत करें, अल्लाह से जोड़ बिठाएं, अल्लाह पाक से यारी लग गई अल्लाह बेन्यास कर देगा, फिर आपको इसकी परवाह नहीं रहेगी कि चीनी क्या भाव चल रही है। अभी तो यही गम खाए जा रहा है कि चीनी का ये भाव हो गया, घी का ये भाव हो गया, आटे का ये भाव हो गया। अरे मेरे भाइयों, अगर ये सारी दुनिया तांबे की बन जाए, आसमान लोहे का बन जाए, एक कतरा आसमान से जमीन पे न बरसे, जिसके मुकद्दर में अल्लाह ने जो लिखा है वो उसे मिलके रहेगा, मिलके रहेगा। तांबे की जमीन हो जाए तो यहां से गल्ले उग सकते हैं, लोहे का आसमान हो जाए तो पानी बरस सकता है, लेकिन नहीं, जिसके मुकद्दर में जो लिखा है वो उसे मिलके रहेगा, मिलके रहेगा, मिलके रहेगा, इसका हमें यकीन होना चाहिए। मुसलमान की ये टेंशन नहीं है कि महंगाई हो गई, मुसलमान की ये टेंशन नहीं है कि ये हो गया और वो हो गया, मुसलमान को इस बात की टेंशन होनी चाहिए, हाय मौत सर पे खड़ी है क्या होगा। तो करते हैं सच्ची तौबा इंशाल्लाह, हर एक का ये जहन बनाएंगे, हर एक का ये जहन बनाएंगे। लोग के आप घर में जाएं, जहां भी जाएं, आपको हर जगह यही गाने सुनाई देंगे, यही यही सदाएं आएंगी, यही आवाजें आएंगी, ये इसने ये कर लिया, इसने वो कर लिया, इससे ये हो गया, उससे वो हो गया। अब सबकी नफी करें, किसी से नहीं होता, अल्लाह से होता है, और अल्लाह जालिम नहीं है, अल्लाह पाक किसी वजह से करता है। बताओ कौन सी गलती हुई है, उसको सोचो ढूंढो और अल्लाह पाक से रो रो के मांगो, अल्लाह सुझाएगा, अल्लाह जरूर सुझाएगा। अल्लाह ताला मुझे और आपको सही समझ नसीब फरमाए। अभी इंशाल्लाह हम थोड़ी देर अल्लाह का जिक्र करेंगे, बात लंबी हो गई है और चूंकि फिर हमारी मुलाकात होगी डेढ़ महीने के बाद, तो इसलिए जो जी में आता रहा वो मैं आप हज़रात के सामने डालता रहा, जो अच्छा वो अल्लाह की तरफ से, जो बुरा वो मेरे अपने नफ्स की शरारत है। अल्लाह ताला हम सबको सही चलने की तौफीक अता फरमाए और सही समझ नसीब फरमाए।